বলো, লাস্ট ক্লাস ডাউটস ক্যা পড়ায় থা লাস্ট ক্লাস মে? আব ইয়াদ ইয়াদ আ রহা হ্যায় জো পড়তে হো এক দিন পহলে? ও আব তো ইকোনমিক্স পে গুসসা নেই আতা না? হ্যাঁ বলো। ইনফ্রাস্ট্রাকচার, ইনফ্রাস্ট্রাকচার কি যোজনা আই হ্যায়, পড়ি ক্যা? क्यों पढ़नी है क्लास में? सब पढ़ाएं नहीं पढ़नी, वी डोंट हैव एक्स्ट्रा। ज्यादा पढ़ने का टाइम है तो एथिक्स पढ़ लो, अब तो ऐसे में भी पूछ रहा हूँ। और ज्यादा पढ़ना है तो कुछ, हाँ इंटरव्यू में भी बात पूछता है ऐसे, एथिक्स वाले कंपोनेंट, टॉप थ्री ट्रेड्स विच यू एक्सपेक्ट फ्रॉम द ब्यूरोक्रेट, एनी आइडियल रोल मॉडल वी हैव इज व्हाट यू हैव लर्नड एंड ऑल दिस थिंग्स। एथिक्स का फोकस थोड़ा थोड़ा ज्यादा होता है इंटरव्यू पर्सपेक्टिव अलोंग विद द फैक्चुअल क्वेश्चंस। एनीवेज, सो टुडे वी विल डिस्कस अबाउट दिस बजट 2019 एंड 20। So you have one good news, one bad news. Pehle kaun sa? Bad news or good news we have is we don't have economic survey this year. But that does not mean you cannot expect questions. It means April tak beta paper ban jata hai. April end mein. Haan, mains ke liye relevant. Mains ke liye toh waisi QP mein bahut padha denge. Pre mein problem hai. इकोनॉमिक सर्वे टॉक्स अबाउट, डायरेक्टली क्वेश्चन तो एक या दो आते हैं इकोनॉमिक सर्वे से, बट देयर आर सम इनडायरेक्ट क्वेश्चंस, बिकॉज इकोनॉमिक सर्वे इज अबाउट द चेस्ट थंपिंग बाय द गवर्नमेंट, विच गिव्स यू द आइडिया अबाउट द पॉलिसी फोकस एरियाज ऑफ द गवर्नमेंट। तो वहां पे कंसंट्रेटेड डेटा मिल जाता है विच यू कैन यूज इट, बट दैट डज नॉट मीन्स कि यूपीएससी नहीं पूछने वाला। प्रॉब्लम क्या होगा कि आप पीआईबी से कलेक्ट करोगे ईयर एंड रिव्यू एंड ऑल दिस थिंग, क्वेश्चन तो आने वाला है, दिस क्वेश्चन दे आर गोइंग टू आस्क, बट द ओनली प्रॉब्लम विल बी we don't have the concentrated source. So agar April mein aayega so we'll discuss in April, uske baad aayega so we'll discuss in means, but don't be complacent ki survey nahi aaya to chhod dete hain, us pe focus nahi karenge. So today when we are going to discuss this budget for different aspirants the relevance is different. For candidates who are going for prelims, different perspective, we'll discuss kis topic ko pre ke liye kaise approach karna hai, mains ke liye kaise approach karna hai aur interview ke liye. This is the most relevant document at present. Pre or mains ke liye itna relevant nahi hai directly. Because agar agriculture wala aaya to agriculture mein they gave this 6000 rupees per annum to the households we have is. Pre mein nahi puchega. Pre mein to puchega Kalia scheme of Odisha versus the present one we have is. Mains mein puchega how to double the farmer's income. What is your suggestion? So this is how the approach of pre and mains and all these things. Anyways, before understanding the budget, फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर ऑफ बजट इज व्हाट एन अकाउंट क्या होता है, इंटरिम बजट होता है कौन सा आर्टिकल में, 112 या 202? इंटरिम बजट इज मेंशन इन 112 और 212 और 202? हाँ, तो इट इज नोवेयर मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। व्हाट एन अकाउंट इज मेंशन इन, आप बताओ, 116। So first you need to get acquainted with the constitutional provisions with respect to the budget. I suggest you to watch these three videos. Sab 40-40 minute ke hi hain bas, hardly. Kuch nahi karna, bas samne chala ke baith dena, 1.5 pe kar dena, bahut dheere bolta hai aadmi. 1.5, finish. So we have how the Indian budget is being prepared. So this the video is relatively old, maybe I think of 2016. At that time, the budget was tabled on the last day of February. So it started working, or the budget procedure was starting from September end or October first week. Now it starts from the early of the September. That's the only difference. Other than this, the whole this demand of grants kya hota hai, ab ministries ke paas kaise aata hai, fir ministry se ministry of finance kab aata hai, kab club together hota hai, etc and all. This thing you can read from this topic. And then constitutional provisions kya hota hai. So for example, we have this vote on account. Koi maximum limit hai kya uska? Kitne din ka hota hai? है कि कुछ लिमिट इतने दिन में पास होना चाहिए है क्या? कॉन्स्टिट्यूशन को लिखा है कि फाइनेंस बिल कब तक पास होगा, अप्रोप्रिएशन बिल कब तक पास होगा? नहीं लिखा फाइनेंस बिल कब तक पास होगा, लिखा है क्या कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं? वो तो इनेबलिंग एक्ट है ना, राइट टू एजुकेशन तो कॉन्स्टिट्यूशन ही बोलोगे ना, एक्ट बनाया तो एक्ट स्टैट्यूटरी थोड़ी बोली होगी, और तो फिर इनेबलिंग के लिए फिर आप एक्ट बनाते हो, कंच लिखा है क्या? क्या होता है फाइनेंस बिल और अप्रोप्रिएशन बिल? बोलो, थामा सुना है कुछ होता है? ओ गुड, एटलीस्ट बोलो बेटा। मैं पूछ रहा हूँ होता क्या है, दैट आई नो। हाँ,
वो लक्ष्मीकांत के मारे हुए बच्चे, गलती नहीं है इनकी, पढ़ोगे लक्ष्मीकांत से तो नहीं, लक्ष्मीकांत में ही करा रहा है, वो भी बताऊंगा। अरे डेफिनेशन बताओ ना। मैंने पूछा कि यूपीएससी के मेंस का सिलेबस क्या है, सर एक उसमें जीएस पेपर वन होता है, जीएस टू होता है, थ्री होता है, वन थ्री क्या जो पूछा वो बताओ। फाइनेंस और अप्रोप्रिएशन, बोलो एनीबडी एल्स, बोलो भाई रोशन, रोशन करो नाम थोड़ा पीछे से। इनकम साइड होती है गवर्नमेंट की, वो फाइनेंस होती है, बेसिकली से टैक्स के प्रोविजन होते हैं, नए टैक्स कराने वो फाइनेंस फील्ड में आता है, जो एक्सपेंसेस होते हैं वो अप्रोप्रिएशन, एक्सपेंडिचर वाला होता है वो अप्रोप्रिएशन। दोनों के आर्टिकल अलग अलग है, सेम ही है, वो नहीं पता, अलग अलग है, पढ़ लेना उसको, यहां से समझ में आ जाएगा। एंड देन वी हैव द स्ट्रक्चर ऑफ द बजट इज So usually till 2015, when the relevance of economics was very high in the prelims, they used to ask, economics is divided into two parts. First one is the current affairs of economics, second we have is the static of economics. Arrange the following in decreasing order of liquidity, current account, then time deposits, and then demand deposits, and then this type of questions, which are like the static economics concepts you need to cram. So wo wala 2013 ke baad se pucha hi nahi hai. Anytime they can ask, just like polity wala badh gaya. Just like they can ask from the history suddenly. So there can be chances ki is bar static economics. Otherwise economics se 20 plus questions aate hain. Current affairs wala, PM Fasal Bima Yojana, etc. And this. So this is the structure of the budget in which they discuss about that the budget is divided into two parts. First we have receipt part, expenditure, receipt mein revenue receipt, capital receipt, which of the following receipt, which of the following are the part of the non-debt capital expenditure, which of the following is the part of the non-debt capital receipts, revenue expenditure, arrange the following in decreasing order of the revenue expenditure. Such type of basic questions you can expect from the structure that can be covered from this 40 minutes video. And then we have, this is more relevant from the mains perspective, different types of budgeting system we have. Zero based budgeting, gender budgeting kya hota hai, then we have outcome based budgeting, performance based budgeting kya hota hai. So different types of budgeting India and in comparison to other countries you can refer from this particular video. So if you have time then you can watch it, otherwise do whatever you want to do. So we have union budget two parts, receipts and expenditure. Within expenditure we have is the revenue expenditure and capital expenditure. The constitutional article in which budget is mentioned is zero, nowhere. Annual financial statement is mentioned in article 112 and 202 for the states. With respect to the structure of the budget is, bas ye halka sa bata raha hu, that the budget is divided into two parts, receipts and expenditure that we discussed. Revenue is divided into again two parts, tax revenue and non-tax revenue. Tax bhi do part ka hoga, ek direct taxes aur ek indirect taxes. Within the non-tax revenue we have is dividend and profit. Its rough value is 1.5 lakh crores ke aaspaas hai. Budget ki value kitni hai is baar, total rough? 27 lakh crores. Almost same states ka bhi hai, 27, 28, 29 lakh crores is almost same. So here comes the question, what is the share of the government in India GDP? The share of government's planning in India GDP, government plan kar raha hai na, this money value of goods and services is being planned by the government, center government or state government. So roughly we say 27 lakh crore is for the center government and 28, 29, 30 lakh crore is by the states cumulative. So total add ho gaya roughly 60 lakh crores, baki bacha hua private karega GDP mein, borrowing to uska part hai yaar. So we have the rough GDP of India is 160, 170 lakh crores ke aaspaas mein. ठीक है, इन द करंट प्राइसेस इफ वी सी, उसमें से 60 लाख करोड़ गवर्नमेंट करता है, इट मींस ह्यूज मोनोपोली वी हैव इस, एंड ऑलमोस्ट 100 के आसपास में प्राइवेट सेक्टर करता है, प्लान आउट ऑफ द इकॉनमी वी हैव इस। देन द क्वेश्चन कम्स, इंडियाज इकॉनमी वर्सेस वर्ल्ड, सो वर्ल्ड की इकॉनमी कितना है टोटल? 3.1 क्या? 40, ठीक ठीक लगाओ यार, 40 तो ऐसे जोड़ लोगे तुम, 15 यूएस का था, अब नहीं है, 18-19 ट्रिलियन डॉलर इज फ्रॉम यूएसए, एंड देन वी हैव 11 के आसपास इज वी हैव चाइना, एंड देन वी हैव अदर कंट्रीज, और फिर इंडिया का आता है 6-7 पे 2.5 ट्रिलियन डॉलर, एंड देन वी हैव रेस्ट 188 मोर कंट्रीज, क्यूमुलेटिवली दे मेक इट 70 ट्रिलियन डॉलर्स। लार्जेस्ट वी डिस्कस, सेकेंड लार्जेस्ट वी डिस्कस, एंड इंडिया इज द sixth largest now. At the time when the government came, it was 12th largest. And now it is sixth largest, $2.5 trillion, roughly equivalent to 160 lakh crores. Now these facts are relevant when the question comes ki NIIF ka outlay kitna hai? 4 lakh crores.
तो अनलेस एंड अंटिल यू नो कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में बोरोइंग इज द मैक्सिमम 6 लाख करोड़, तब तक फिर वो इक्वेट नहीं कर पाओगे, फिर वो क्वेश्चन कभी करेक्ट नहीं हो सकते। फैक्ट्स तो क्रैम नहीं कर सकते, NIF का फंड 4 लाख है, 3.5 लाख है, या ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट वाज रेटिफाइड इन फरवरी या मार्च या अप्रैल, ऐसे थोड़ी याद होने वाला है, वो नहीं हो सकता। ईयर थोड़ा बहुत याद हो सकता है, आसपास के इवेंट क्या हुए अगर वो याद नहीं करोगे, बॉन्ड्स नहीं बनाओगे माइंड में, तो फिर नहीं होगा वो। सो दिस वी डिस्कस, दिस डिविडेंड एंड प्रॉफिट इज रफ वैल्यू इज 1.5 लाख करोड़, मेजोरिटी 60 लाख करोड़, 60,000 करोड़ आता था उसका आरबीआई से, जो इस बार हाफ हो गया, दैट कम्स 30,000 करोड़ के आसपास। देन द इंटरेस्ट रिसीट्स बाय द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने कुछ लोन दिया है उसका इंटरेस्ट आ रहा है। इंटरेस्ट इज ऑलवेज अ पार्ट ऑफ रेवेन्यू, इसको याद रखना, चाहे आपको इंटरेस्ट देना हो या आपके पास आ रहा हो, इज रिगार्डेड एज द रेवेन्यू। एंड वी हैव द प्रिंसिपल अमाउंट ऑफ द लोन इज ऑलवेज द पार्ट ऑफ द कैपिटल। Then we have grants, gift, license fees, others, etc. and all. So these are the parts of the revenue receipts. Next we have is the capital. Capital ko do parts mein divide kar sakte ho. Asset or liability, also known as debt and non-debt creating. Debt means you are borrowing something. Iska matlab liability badh raha hai. To isliye isko debt capital receipts kehte hain. This is non-debt capital receipts. Iska matlab aap borrow to nahi kar rahe ho, but paisa aa raha hai. Kaise aayega? Ghar ke zevar bech denge. Sale of the assets, railway is having access of the land and all, they can sell it. Second is recovery of the loan, you gave some loan previously and now you can take back that amount. And third we have is the disinvestment, the existing PSUs ke shares etc. and all. Next within the liability, borrowing, internal bhi ho sakta hai aur outside India bhi ho sakta hai. Internal hoga to kaise hoga? Financial institution se borrow karoge aap, general public se, Kisan Vikas Patra, National Savings Certificate, RBI se borrow karoge, but RBI to band ho gaya FRBM ke baad, fir aap वो तो किसको बेचेगा, फिर वो तो इसमें आ जाएगा, अब वो इसमें आ जाएगा। कुछ वेज एंड मींस एडवांसेस सुना है WMA, किसने बोला था क्या? अच्छा WMA सुना है, वेज एंड मींस एडवांसेस, 90 डेज का ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलता है, 1997 में कंसेप्ट आया था जब बजट डेफिसिट को अबॉलिश किया था उस टाइम पे। सो WMA में RBI से बोरो कर सकते हो आप। And then we have external में bilateral हो सकता है from some other country or multilateral, it means some financial institution which has been set up by a group of countries is the multilateral. Majority borrowing किसका है? Internal है या external है? External होना चाहिए ना, 0% interest rate पे देता है वो। इंडिया में नहीं है क्या? कितना होगा? कुछ 1% बताओगे, बचा हुआ 100 से माइनस करेंगे वो आ जाएगा। रियल वैल्यू पता है तो बहुत अच्छा है। और टोटल कितना है? 95% इज इंटरनल, व्हाट यू सेड इज 500 इज द टोटल बोरोइंग वी हैव, उसमें प्राइवेट भी है। वो जो 500 बिलियन डॉलर का आपने फिगर दिया था वो प्राइवेट पब्लिक सब मिला के बाहर का बोरोइंग है, और उसमें जो है 20% वो उसका है। तो रिलेटेड है, थोड़ा थोड़ा माइंड मैप बनाओगे तो इजिली काम करोगे। 95% borrowing is from the outside India, out of the total borrowing of government, and only 5% is from the inside. The problem is, inside is taken care by RBI, outside wala is Ministry of Finance, fragmented borrowing structure is there, इसीलिए PDM में लेके आना, Public Debt Management Agency. Side में लिखो other reforms of RBI, other reforms of RBI, कौन कौन सा major reforms? एक तो PDM में, PDMC बनाया था transition के लिए, PDM में अभी आया नहीं है। This reform has been in just in the middle. It's not yet fully implemented. Second, monetary policy framework agreement. Monetary policy framework agreement, also known as inflation targeting. Good. Also known as inflation targeting. Next, aur kya reform hai RBI ka? MCLR. MCLR. And monetary transmission. And और कुछ है क्या? ना, वो तो पुराना हो गया। Public credit registry, public credit registry and all related to this database management and all. और कुछ? ठीक है। Legislative नहीं, अभी बना नहीं है। Legislative बना रहे हैं उसको। नहीं, कमिटी ने तो रिकमेंड, स्टैंडिंग कमिटी बहुत पहले दे दिया था, पिछले साल ही आ गया था रिकमेंडेशंस उसका।
बट इसको स्टैट्यूटरी बना रहे हैं, इन प्रोसेस है, जस्ट लाइक पीडीएम में बना नहीं है अभी, इन प्रोसेस है ना, बट ये इन रिफॉर्म्स में से किसी पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मीन्स में पूछ सकता है कि क्रेडिट रेटिंग और पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री को रिलेट करके डेटाबेस वाला एटसेट्रा एंड ऑल। एक और कुछ आपके बोलने से याद आया था मुझे, वन मोर रिफॉर्म, पीसीए। पीसीए कितने बैंक हैं पीसीए में? तीन हट गया, थोड़ा अपडेट करके रखो, अब वो बताएगा कौन कौन से हटे हैं। हाँ, बैंक ऑफ इंडिया, इंडिया इज द नेम ऑफ सिटी, बैंक ऑफ अलाहाबाद, ये कब होता, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, बैंक ऑफ इंडिया एंड ओबीसी, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स वी हैव, उसमें भी क्रीम ले रहे क्या? एनीवेज, आज नहीं नहीं, डिस इन्वेस्टमेंट इज स्पेसिफिक ओनली टू पीएसयू के शेयर बस, और सेल ऑफ एसेट लैंड कुछ भी प्रॉपर्टी, और आसपास वाली रेलवे ट्रैक के आसपास वाली लैंड सेल कर दी आपने, वो सब होगा सेल ऑफ एसेट्स में। सो दिस इज द कैपिटल रिसीट्स टाइप इज, सो दिस ये सिंपल क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द पार्ट ऑफ रिसीट्स और रेवेन्यू रिसीट्स एंड ऑल दे हैव ऑलरेडी आस्क्ड, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ पार्ट ऑफ नॉन डेट कैपिटल रिसीट्स, ये अभी नहीं पूछा है, सो नेक्स्ट लेवल क्वेश्चन आएगा तो इस लेवल पे आ सकता है। Which of the following is the part of non-debt capital receipts, yeah, debt capital receipts, yeah, expenditure, etc. Next, yeah, arrange the following revenue expenditure in decreasing order. Yeh bhi nahi puchha hai aap tak. So this can also be asked. Yeh puchha hai aap tak. So this can also be asked. So maximum is interest payment. Kitna hai rough value? 6 lakh crores ke aaspaas mein. Value next slide mein batata hun. next slide mein batata hun exact values. डिफेंस मैक्सिमम हुआ इस बार 3 लाख करोड़ के आसपास में, देन वी हैव द सब्सिडीज 2.5-2.7 लाख करोड़, देन वी हैव द पेंशन इज देयर, देन ग्रांट्स टू द स्टेट्स, यहाँ पे एक स्टेटिस्टिकल गेम चलता है वो नेक्स्ट लास्ट में बताता हूँ। देन वी हैव पुलिस सीआरपीएफ वालों के टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन पे, एंड ग्रॉस टैक्स कलेक्शन माइनस एक्सपेंडिचर ऑन टैक्स इज नोन एज नेट प्रोसीड्स ऑफ टैक्सेस विच इज शेयर्ड बिटवीन सेंटर एंड स्टेट द डिवोल्यूशन 42% ऑफ नेट प्रोसीड्स ऑफ टैक्सेस, एंड देन ही विल टेल द आर्टिकल, constitutional article for net proceeds of taxes 279. Good. Then we have education. Now this, the daily wages, salaries, etc. and all will come under the revenue. Ab school jo bana rahe ho, that will come under the capital wala. Majority goes to this thing. Then we have UT, social welfare, grants to other countries, $1 billion ka grant de diya Bangladesh ko, etc. and all, it comes under the revenue. Next we have is within the capital, just uska opposite hai. Assets mein, you are doing the expenditure by creating more and more assets. It means expenditure on the infrastructure. आपने कुछ power plants बनाए, rural areas में कुछ water harvesting plants बनाया, providing the new loans. Expenditure तो हो रहा है, but assets increase हो रहा है. Purchase of the assets. And finally, we have is the liability, that is the repayment of the loan. पुराना loan लिया था, return कर दिया. Expenditure तो हो गया, but liability decrease हो गई है आप. ये मर्जी है, ये गवर्नमेंट की मर्जी है, कभी रेवेन्यू में डालता है और कभी कैपिटल में डालता है, ये स्पेक्ट्रम गवर्नमेंट, ऑब्वियसली गवर्नमेंट, इसीलिए तो अभी नया लेके आए हो। सो एफआरबीएम में दे केम अप विद दिस एफआरबीएम इन 2002-03, एंड फाइनली दे डिसाइडेड रेवेन्यू डेफिसिट शुड बी 0 एंड फिस्कल डेफिसिट शुड बी 3% बाय 2008। दे फेल्ड व्हेन द फिस्कल मार्क्समैनशिप, इसको कहते हैं फिस्कल मार्क्समैनशिप, व्हाटएवर द टारगेट दैट यू आर सेटिंग एंड व्हाट यू आर अचीविंग, if the fiscal marksmanship is not good, which now the present the government is also doing, that pehle fd rakha tha 3.3, usko increase kar diya 3.4, next year ke liye bhi 3.4, fir nk singh ko set up kyun kiya tha, which decreases the economic credibility, so usse credit rating increase nahi hota hai, fdi nahi aata hai, etc., because it is not stable na, if the government is borrowing from the market to private sector to crowd out ho jayega, so private investment nahi aayega india mein, इसीलिए फॉर द स्टेबिलिटी ओनली यू नीड दिस फिस्कल मार्क्समैनशिप वाला टू इंक्रीज द फॉरेन इन्वेस्टमेंट। नाउ व्हाट हैपेंड इन 2010, दे सेड कि रेवेन्यू डेफिसिट शुड बी 0, बट दे केम अप विद द न्यू कांसेप्ट, फाइनेंशियल इंजीनियरिंग किया उन्होंने, फाइनेंशियल इनोवेशन किया, दे सेड व्हाटएवर मनी दैट वी आर गिविंग टू द स्टेट्स, सम ऑफ दिस मनी, फॉर एग्जाम्पल एमजी नरेगा में आउटले दिया, सम ऑफ दिस मनी दे आर यूजिंग टू मेक द वाटर हार्वेस्टिंग प्लांट्स,
सो अगर वो है तो कैपिटल में आना चाहिए वो. सो दे सेड वट एवर मनी वी आर गिविंग, तो कैपिटल फॉर्मेशन इफ इट इज हैपनिंग शुड कम अंडर दिस एक्सपेंडिचर ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फॉर द वेजेस एंड ऑल कंपोनेंट ओनली शुड कम अंडर हेयर एंड द न्यू कंसेप्ट इज नोन एज इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट. सो दिस एंड वाई दे कम अप विद दिस थिंग इज बिकॉज रेवेन्यू डेफिसिट इज द वर्स्ट टाइप ऑफ डेफिसिट इन एनी इकोनॉमी. व्हेन आई से कि द नेट बजट इज जीरो, द वैल्यू ऑफ दिस डिफरेंस बिटवीन रिसीट्स एंड एक्सपेंडिचर और बजट डेफिसिट इज जीरो. सपोज करो रिसीट्स इज 20 and expenditure is also 20. The value of this revenue is 8. The value of this revenue expenditure is 10. This becomes 12, this becomes 10. Can you tell me the value of revenue revenue deficit? 2. अब आप उसको कम करना है. कैसे करोगे? इसका एक जो component है ये वाला, उसको यहाँ पे दिखा दो. तो ये बन गया 9.5 और ये बन गया 8. Difference हो गया 1.5. आपने कर दिया कम उसको. Why you have to decrease it and why I am saying revenue deficit is the worst? Because when I am saying there is revenue deficit, it means capital receipts is more than the capital expenditure. Ye pakka hoga. Because this is 20, this is 20. Ye toh same rehne wala hai. If this is more than this revenue receipts, iska matlab toh ye hua ki this capital receipts will 100% be more than the capital expenditure. And when I am saying capital receipts is more, so either my assets are decreasing or my liability is decreasing. It means either I am consuming the assets of future generation or I am increasing the liability of the future generation. पैसा तो आ रहा है मेरे पास, but मैंने assets sell कर दिए, वो तो next generation को belong करते हैं. Borrow कर लिया, next generation को interest pay करना है. Why our interest payment is the maximum is because the previous government they borrowed. इसीलिए एक एक window लगा के रखा हुआ 3%. Otherwise the government कुछ भी borrow करे, प्रोडक्शन कैपेसिटी इकोनॉमी की बढ़ाए और बाद में रिटर्न कर देगा. बट वाई यू टेक यू नो लोन जो होता है क्रेडिट कार्ड वाला या नॉर्मल लोन होता है, वाई डोंट पीपल डोंट प्रीफर इट बिकॉज डेट ट्रैप में फंस जाओगे. वो श्रीलंका वाला फिर शेयर्स को इक्विटी में उसमें डेट को इक्विटी में कन्वर्ट करोगे ना. एनीवेज दिस इज द रफ स्ट्रक्चर ऑफ द बजट. यू हैव 30 सेकेंड्स टू क्रैम इट एंड देन विल स्टार्ट द दिस ईयर का बजट. Then we have a new, उससे भी खुश नहीं हुए वो. They come up with a new concept that is known as the off-budget expenditure. वो आगे पढ़ाऊंगा. उदय बॉन्ड, CSS वाला, FCI का 1,00,000 करोड़ का पेमेंट ही नहीं किया. अगले साल देखेंगे. इस साल करो ही मत. 3.4% का टारगेट है. You don't have to borrow from the market. So this is again one more example of the financial engineering. That is off-budget expenditure. और इसमें एक और होता है. Contingent liability बढ़ा देते हो आप उसमें. वो एक और थर्ड कंसेप्ट है. वो भी पढ़ाऊंगा. You have 30 seconds to cram it. लिखना नहीं है उसका. अच्छा वो तो हैंडआउट्स में है. ठीक है गुड. वो भी दोनों में आता है. दो पार्ट में आता है बता रहा हूँ ना. रेवेन्यू में भी आता है, कैपिटल में. हाउ वाइड सर परचेज कर रहे हो तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा, इन जनरल में आएगा. तो मेजॉरिटी इसी में आता है. बट दिस इज वो वर्ल्ड में वो एक्सेप्टेबल है. बट ये ग्रांट्स टू स्टेट्स में जो फाइनेंशियल इंजीनियरिंग किया, ये वर्ल्ड में कहीं नहीं होता, बस इंडिया में ही होता है. रीजनेबल तो ये भी है कि when you give the funds in priority sector lending, this 18% वाला जो पैसा देता है उसका end use पता होना चाहिए ना. कहाँ use कर रहे हो आपने? मिनी मनी लेंडर्स बना रहे हो आप. किसान क्रेडिट कार्ड में 3-3 लाख रुपए ले रहे हो आप और फिर आप किसी और को लोन दे रहे हो 24% इंटरेस्ट रेट पे. सो दिस इज एंड दिस इज ग्रेट आयरनी दैट द गवर्नमेंट which was against MG Narega, which wanted to abolish MG Narega. Now they gave the highest outlay in the history, 60,000 crore. Anyway, UPA ko leke aaya tha, to NDA 2 can also come. Haan ji, bolo. Kiske difference ka? Arre sab majority jisme aata hai, usi mein likha hai. So majority of the defense comes under the revenue expenditure. If the question comes that defense is only on the revenue, to nahi. In general means revenue mein aata hai. सारे हेड्स सॉर्टेड है
डिक्रीजिंग ऑर्डर ना, वो पुराना है डायग्राम, थोड़ा पुराना है, वो चेंज कर देते हैं इसको। ग्रांट्स टू स्टेट्स उस टाइम पे था 2016 के अकॉर्डिंग ये सॉर्टेड है, अभी थोड़ा ऊपर नीचे होगा। वो क्लासिफिकेशन के लिए उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि रेवेन्यू और कैपिटल, नहीं रेवेन्यू और कैपिटल दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, नहीं शायद कैपिटल लिखा है, करो गूगल करो भाई। द बजट, इंडियन बजट शुड बी क्लासिफाइड इनटू रेवेन्यू एंड कैपिटल पार्ट, आई थिंक सो इट इज मेंशन्ड समवेयर। अरे गूगल कर लेता इतनी देर में यार, गूगल बाबा है ना, मतलब बाबा सब बताते हैं। उसने रिसीट और एक्सपेंडिचर नहीं लिखा हुआ, बट रेवेन्यू और कैपिटल आई थिंक सो ये लिखा हुआ है, लास्ट टाइम आई चेक आई थिंक होगा। ठीक है, देखो देखो एक ही बच्चा देख लेगा, वो सेम ही रिजल्ट आता है उसमें। गूगल एडवर्ड से पैसा लेता है, उसकी वेबसाइट ऊपर दिखाता है होगा। मेरी नॉलेज कह रही है कि रेवेन्यू एंड कैपिटल होगा। सो वी हैव दिस ईयर द रफ रफ वैल्यूज यू नीड टू रिमेंबर। सो वी डिस्कस रेवेन्यू रिसीट्स इज रफली 20 लाख करोड़, रफ लिख लो उसमें साइड में डायग्राम में, साइड में लिख लो रफ रफ वैल्यूज। अच्छा वो पूरा ही दिया है, तो जो दिया है जो क्रैम करना है वो साइड में रफ वैल्यूज कर लो। वी हैव रेवेन्यू रिसीट्स इज 20 लाख करोड़, विद इन द रेवेन्यू वी हैव 17 इज टैक्स एंड 3 इज नॉन टैक्स, 17 एंड 3 साइड में लिखो, अंडरलाइन मत करो, अंडरलाइन मत करो। Then we have the capital receipts is 8 lakh crores. Within that the borrowing is 7 lakh crores. So 7 lakh crores and GDP you also know, kitna hai GDP? 160, so 7 divided by 160 into 100 comes the percentage of fiscal deficit. Jo 3.4% aata hai, wo yahin se aata hai. टोटल बोरोइंग कितना हुआ डिवाइड बाय जीडीपी इनटू 100, सो इट कम्स रफली 3.5%। सो टोटल बजट वैल्यू फॉर दिस ईयर इज 27.28 लाख करोड़, 27.8 है टोटल रिसीट्स विच इज सेम एज टोटल एक्सपेंडिचर बिकॉज वी हैव बजट डेफिसिट इज जीरो। सो 27.28 लाख करोड़ इज द वैल्यू ऑफ द बजट दिस ईयर। नेक्स्ट वी हैव इज स्टेट्स का, इससे ज्यादा या कम है? स्टेट्स का वो पहले था, इस साल स्टेट्स का काफी ज्यादा होगा, अभी वैल्यू आई नहीं है, बट स्टेट्स का लास्ट ईयर इट वाज मच मोर। स्टेट्स का लास्ट था इट वाज लाइक 28 और सेंटर का था 25, सो दिस ईयर इट शुड बी मच हाई, मोर देन 30 आई थिंक स्टेट्स का होगा। टोटल एक्सपेंडिचर वी हैव, सो विद इन द टोटल एक्सपेंडिचर दिस इंटरेस्ट पेमेंट इज 6.5 लाख करोड़, and then this revenue expenditure is 24.5, 24.5 divided by 27.8 into 100 kitna percent aaya? Revenue expenditure is what percentage of the total expenditure? Nahi zyada hoga, bahut zyada, 85 86 se to kafi zyada hoga. किसी का है क्या मैथ्स ऑप्शनल? एंड अब बोलो ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाई 27.8 इंटू 100, हाँ 90 के आसपास आ जाएगा, हाँ 90% के आसपास है। एंड द कैपिटल एक्सपेंडिचर ऑफ द इकोनॉमी शुड बी हाई बिकॉज इट इज अ कैपिटल एक्सपेंडिचर विच इंक्रीजेस द प्रोडक्शन कैपेसिटी द प्रोडक्टिविटी ऑफ द इकोनॉमी एंड इट इज revenue expenditure is on an increasing trend which is a major problem in case of the Indian economy because revenue expenditure jo hota hai wo day to day expenditure mein count hota hai, production capacity economy ka increase nahi karta ho. And then we have the capital expenditure is some 3 lakh crores ke aas pass. Then we have the revenue deficit, then effective revenue deficit, fiscal deficit, rough rough values likh lena, aur percentage is relevant only for the interview candidates. Baki sab ke liye percentage relevant nahi hai, trends relevant hai. In last 5 years mein increase ho raha hai, steadily increase hua, steadily decrease hua, sab ka answer no hai.
in case of the steadily increase, steadily decrease of fiscal deficit or anything is, sabka answer is no. There is no true statement. Continuous decrease in any economic parameters in last 5 years is not possible because there has been a decoupling of India's GDP and the world's GDP. 5 saal ke liye to aapko nahi milega, 10 saal mein to bilkul bhi nahi milega because sab to recession bhi count hoga. Recession mein decrease hua, phir increase hua, phir decrease hua and all. Last 5 years mein kya tha? Pehle economy increase ho raha tha, Modi sahab ko pasand nahi hai, demonetization, GST, phir decrease ho gaya, wapas se revive ho raha hai. So 5 years ka kuch bhi usual trend. So wo uske cases mein, ab ye mat bolna last, if the question comes in last 5 years, there has been a steadily improvement in the ranking of ease of doing business. False statement hai. Do bar same ranking tha uske, so steadily nahi ho. Improvement in India's ranking, so is the correct one. वो करेंगे ट्रेंड बेस्ड क्वेश्चंस में थोड़ा देख लेना. एंड देन फाइनली वी हैव इज द प्राइमरी डेफिसिट. व्हाट व्हाट द प्राइमरी डेफिसिट सिग्निफाइज, व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ प्राइमरी डेफिसिट. डेफिसिट माइनस, थोड़ा नाउन यूज कर ले बेटा, मैथमेटिकल हो गया. इंटरव्यू क्या मैथ्स वाले दोगे? व्हाट फिस्कल प्राइमरी डेफिसिट सिग्निफाइज, तो It shows the report card of the present government by nullifying the impact of the borrowings of the previous government. So if you want to see ki kitna present government ko kitna borrow karna pad raha hai to run this particular system is what the primary deficit it signifies. The major problem of Indian economy is this primary deficit. It needs to be zero. अगर प्राइमरी में सरप्लस नहीं हुआ तो हमारा फिस्कल डेफिसिट कभी कम नहीं होगा, उसको सरप्लस करना पड़ेगा. दिस इज अ मेजर प्रॉब्लम इन केस ऑफ इंडिया. अदरवाइज तो ठीक है. बोरोइंग इज गुड और बैड डिपेंड्स अपॉन इट्स यूसेज. अगर एजुकेशन लोन लेके और फिर लड्डू पेड़ा यूनिवर्सिटी में एडमिशन लोगे LPU तो बेकार है. शारदा यूनिवर्सिटी, LPU यूनिवर्सिटी है, सब बेकार. ठीक ठाक सा कॉलेज लोगे तो इट्स गुड. एनीवेज नेक्स्ट कम्स द टोटल रिसीट्स ऑफ रुपी वी हैव. सो इन केस ऑफ द टोटल रिसीट्स ऑफ रुपी इन प्री व्हाट इज रेलेवेंट इज डिक्रीजिंग ऑर्डर एंड देन इन मेंस इट इज नॉट मच रेलेवेंट, यू हैव टू यूज इट. एंड इन इंटरव्यू दे कैन आस्क द डायरेक्ट परसेंटेज कि कितना कहां से आएगा. सो मेजॉरिटी द मैक्सिमम वी हैव इज CIT एंड GST, ऑलमोस्ट सेम 21%. लिख लो डिक्रीजिंग ऑर्डर, लिखो CIT एंड GST is both 21%. ये टेम्परेचर कम मुझे लग रहा है या है, हो गया कम, लेह लद्दाख बन रहा है. गुड, एग्जैक्टली, ये सच्चे ओबीडियंट गाय, भावनाएं समझता है वो. सेकेंड वी हैव इज एक्चुअल एस्टिमेट्स ऑफ 17-18 इस साल से पहले वाला, बिकॉज इस साल का तो वी डोंट हैव द फुल ईयर विच हैज बीन कंप्लीटेड. सो बजट ऑफ 19-20 नेक्स्ट ईयर विल हैव एक्चुअल्स ऑफ प्रीवियस ईयर 17-18, will have budget estimate of this year, the revised estimate of this year and the budget estimate of the next year we have is. So you will get the 4 different data from 3 financial years we have, which you can get in the each and every budget. So ye jo hai ye next year ka hai, 1920 hai, ye likh sakte hain kahan nahi sakte hain, decreasing order, budgetary estimate thodi batao ge jo actual. डिक्रीजिंग ऑर्डर और नॉर्मल में देर इज नो वाट डिफरेंस, ज्यादा नहीं आएगा कि 21 की जगह 25 बन गया और 21 वाला 15% बन गया. इतने चेंजेस नहीं आते इकॉनमी में अनलेस एंड अंटिल समथिंग एक्सेप्ट, फिर भी नहीं बनेगा. रफ रफ वैल्यू ऑफ 21% या डिक्रीजिंग ऑर्डर में वी हैव ऑलमोस्ट सेम GST एंड द कॉर्पोरेट इनकम टैक्स, देयर कलेक्शन इज ऑलमोस्ट सेम वी हैव इट. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव इज द सेकेंड हाईएस्ट वी हैव इज द इनकम टैक्स. अच्छा बोरिंग्स, हाँ बोरिंग्स वी हैव इज, एंड नेक्स्ट वी हैव इज द इनकम टैक्स. मैं टैक्सेशन में चला गया था. बोरिंग्स एंड नेक्स्ट वी हैव इज द इनकम टैक्स.
इस पूरे साल का रिवाइज करते हैं, एवरेज आउट करते हैं एग्रीगेट करके। जो रिवाइज वाला है, रिविजन डेट डजेंट मैटर, बट दिस इज रिवाइज डेटा फॉर द होल फाइनेंशियल ईयर। 31st March 2019 तक वैलिड है दिस रिवाइज एस्टिमेट, इज द दिस रिवाइज एस्टिमेट ऑफ द प्रेजेंट ईयर। वो ईयर का रिविजन है, नॉट कि कौन से मंथ का रिविजन है। जो मंथ वाइज रिविजन आता है वो हाफ ईयरली बेसिस का आता है, वो RBI देता है वहां सब में। कितना 17 टैक्सेस हैं सर, 17 टैक्सेस हैं। बजट किसका है? सब सिर्फ जो सेंटर वाला होगा वही वाला कंपोनेंट पार्ट होगा। हाँ हाँ, जो सेंटर वाला होगा, जो जो सेंटर कलेक्ट करता है वो सब होगा। जो कलेक्ट करता है, नहीं नहीं नहीं, जो कलेक्ट करता है, इसीलिए इसमें से कुछ कंपोनेंट स्टेट्स को जाता है। तो जब आप टोटल टैक्स, नेट टैक्स कलेक्शन ऑफ द सेंटर देखोगे वो डिफरेंट होगा, और ग्रॉस टैक्स कलेक्शन ऑफ द सेंटर देखोगे तो डिफरेंट होगा। तो जब जो फिस्कल स्पेस इज डिफरेंट फ्रॉम बजट, फिस्कल स्पेस तो उसका 20 लाख करोड़ है बस, यूनियन गवर्नमेंट का फिस्कल स्पेस, जो एक्चुअल पैसा है जो वो यूज कर सकता है। बिकॉज एक तो फाइनेंस कमीशन ने दे दिया 42%, वो निकल जाएगा, बाकी जो उसके और कंपोनेंट्स हैं वो निकल जाएंगे। सो फिस्कल स्पेस इज डिफरेंट फ्रॉम द नेट बजट, ग्रॉस बजट देख रहे हैं हम, ये इसके रिकॉर्ड्स में कितना होगा, फिर वो एक्सपेंडिचर वाले पार्ट्स में जाएगा। कुछ कुछ क्या, सारा ही शेयर करेगा स्टेट के साथ। 50-50% IGST इज नथिंग बट मैथमेटिकल एडिशन ऑफ CGST एंड SGST। IGST इज मैथमेटिकल एडिशन ऑफ CGST एंड SGST रफली। हाँ, तो ये सारा सेंटर कलेक्ट करता है, सेंटर कलेक्ट करता है। पूरी रात रामायण पढ़ी, सुबह सीता कौन थी। वह तो GST का बेसिक है यार, साहब ठीक हो जाएगा एक दिन। वो नेट प्रोसीड्स ऑफ टैक्सेस में क्या क्या आता है? नेट प्रोसीड्स तो जो भी आपने कलेक्ट किया माइनस जो भी पैसा लगा कलेक्ट करने में। सब ठीक है, थोड़ा पढ़ो, बेसिक पढ़ो यार, कहाँ बेसिक में उलझ गया। ऑब्वियसली जो डिवॉल्व होता है उसमें सब, वो नेट टैक्सेबल जो बास्केट बनता है उसमें सब आता है। शेयर क्यों नहीं करेगा? सब ठीक हो जाएगा एक दिन। एंड देन दिस इज व्हाट द एक्सपेंडिचर इज, वेयर द रुपी गोज टू। सो यहाँ भी डिक्रीजिंग ऑर्डर में पड़ेंगे। सो द मैक्सिमम वी हैव इज द स्टेट शेयर, वो जो 42% वाला आ रहा है। कुछ कुछ गड़बड़ है क्या? गलत तो नहीं है यार, बजट बजट क्या ये है, तो बजट डॉक्यूमेंट में से ही। नहीं, सब्सिडीज जो टोटल, आप टोटल सब्सिडीज सेंट्रल गवर्नमेंट की काउंट करोगे तो देयर नॉट ओनली एग्रीकल्चरल वाली सब्सिडीज। नहीं, बट आपने, हमने बोला था सब्सिडीज कम है, डिफेंस एक्सपेंडिचर। नहीं, मैंने बोला था 2016, मैंने नहीं बोला, आपने बोला था। हाँ, जो भी है, टेल इट टू मी। ये एक ही साल का नहीं, ये इसी साल का है, ये गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स में है। ये डायग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया budget.nic.com का है। करो बेटा, अरे बेटा बहस नहीं करते हैं, मुझे पता, कॉपी कौन करके लाया ये बता। मैं करके लाया, मुझे पता है, स्क्रीनशॉट लेके मैंने लिया है। ये budget.nic वाले डॉक्यूमेंट का, .nic वाले, कर लो एक बार गूगल कर लो इसको भी यार। अब वो नहीं पता, देखो थ्योरेटिकल वैल्यू में देखेंगे तो 3 लाख करोड़ में एक्चुअल टर्म्स है। अब इस सब्सिडीज में कुछ एक्स्ट्रा सब्सिडीज काउंट करके दे रहे हो, दैट इज समथिंग डिफरेंट। व्हाट इज, बट एक्चुअल वैल्यू इज, यू नो, 3 लाख करोड़ वो है एंड ऑल। सो बट यू डोंट नो ना व्हाट इज द टोटल वैल्यू ऑफ द सब्सिडी, डू यू नो? वी ओनली नो द एग्रीकल्चरल सब्सिडीज 1.7 लाख करोड़ एंड ऑल। एक मिनट, 2.96, एंड देन डिफेंस वाला इज सम 3 लाख करोड़। नहीं, ये बजट का ही है, होगा तो उनकी मिस्टेक हो गई, या फिर तुम मिस कर रहे हो कुछ परसेंटेज ऑफ द सब्सिडी। वो तो ऑब्वियस टर्म है कि ऑब्वियसली दे कैन नॉट कमिट सच अ बिग क्राइम की। तू पहले बेसिक क्लियर करके, कितना ये नहीं पता, कितना शेयर, नेट डिविजिबल पूल ऑफ टैक्सेस कुछ पता है? तो इससे पहले क्या पूछ रहा था फिर? नहीं, ये इसमें फाइनेंस
ये तो स्टेट्स शेयर ऑफ टैक्सेस एंड ड्यूटीज, ये तो फाइनेंस कमीशन वाला तो अलग है, जो 42% वाला आता है वो अलग है, दैट इज सेपरेट। नहीं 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 कुछ कुछ तो गड़बड़ है इसमें, आई डोंट नो बट दिस काउंट ही डिफरेंट करोगे तो काउंट ही डिफरेंट आएगा। वी डोंट नो द कंपोनेंट्स ऑफ दिस थिंग एंड वी डोंट नो द कंपोनेंट्स ऑफ दिस थिंग, जस्ट बाय सेइंग वी हैव अ लिमिटेड नॉलेज कि वो 3.06 लाख करोड़ लिखा था और वो 2.96 लाख करोड़ लिखा था, तो दिस शुड बी मोर देन दिस। उसके अंदर की कंपोनेंट थोड़ी पता कि सब्सिडीज में क्या क्या काउंट किया उसने, या तो वो कंपोनेंट बताओ देन वी कैन डिसाइड कि हाँ ये 9% होगा या 8% होगा, बट अदरवाइज दिस इज द डायग्राम व्हिच हैज बीन गिवन बाय द गवर्नमेंट ओनली, उसमें सब कंपोनेंट्स क्या है व्हिच वी डोंट नो। एनीवेज डिक्रीजिंग ऑर्डर लिख लो, पढ़ लो, एग्जाम में आए तो लिख देना, नहीं लिखना है तो नीचे आगे लगे लिख देना कि दिस क्वेश्चन इज रॉन्ग, प्लीज आंसर राइट क्वेश्चन, बट दिस इज द डॉक्यूमेंट फ्रॉम द गवर्नमेंट इंडिया बजट वाले में से। Anyways, I can totally understand ki why this National Statistical Commission chairman has resigned and the one other member has resigned and why economic survey has not come. Very good. The problem is, kya hua tha wo base year revision wala? I want to blast you in the mock interviews. Anyways, hua kya tha wo base year revision wala? Kya issue chal raha hai wo base year revision? बोलो बोलो जल्दी बताओ। व्हाट हुम हू सुपर कैबिनेट, देखो एनएसएसओ देता है एनएससी को और एनएससी देता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, तो उसने एनएसएसओ ने गवर्नमेंट दिया एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट जो भी किया सर्वे का एनएससी को, एनएससी ने दे दिया गवर्नमेंट को, बट अब तक गवर्नमेंट ने पब्लिक नहीं किया बिकॉज अकॉर्डिंग टू दैट डेटा विच केम इन अगस्त इट्स बिकॉज ऑफ डीमोनेटाइजेशन द अनएम्प्लॉयमेंट इन द इनफॉर्मल सेक्टर हैज डिक्रीज ड्रास्टिकली, वो तो गवर्नमेंट कर नहीं सकता है, तो उन्होंने उस डेटा को नहीं दिया, दे आज नीति आयोग टू कम अप विद द डेटा एंड अकॉर्डिंग टू द नीति आयोग डेटा, नाउ दिस इज द न्यू थिंग दैट फॉर द फर्स्ट टाइम द एवरेज इनकम, लेट्स डिस्कस विद द फैक्ट्स दैट अकॉर्डिंग टू द ओल्ड सॉरी डबल डिजिट नहीं 9% से ऊपर ही नहीं गया। Well, anyways, so according to the this new data which has been come up, which is on the basis of the new GDP base year revision, which is only deriving its value from MCA 21, Ministry of Corporate Affairs 21st Century Program, in which the companies started filing their returns online. But the problem is MCA 21 is compiling the data after 2011. उससे पहले का data कहाँ से आएगा? Generalize करोगे आप? So during this generalization process, they have come up with this fact that UPA 1, according to the old data, the economic growth rate was 8.1. According to the new data, it is 6.7. Kam kar diya. In the UPA 2, 7 and 6.7. And this is 7.4%, which is less than 7% here. And in the new data, for the first time in the history, they got the highest growth rate of 7.4%. So this National Statistical Commission, the chairman said that if you are asking the Niti Aayog to come up with the data, which we are supposed to do, I don't think so, if there is any requirement for us. So they both of these chaps, they resigned. And now we have two members in NSC. Ek hai CEO of Niti Aayog. Dusra koi aur, bas. So this is the present issue which we will discuss maybe in some November ka jo current affairs karenge after 2 weeks or something. We'll discuss this issue which is going on. Anyway, so this is the back series of India's GDP data because you are giving us the data of 2003, 4, 5, 6, 7, 8 by generalizing the data which you have started compiling after 2011, that is MCA 21 program. So you try to compare a circle with a square, which is not possible. Anyways, this is what the fiscal deficit, revenue deficit, effective revenue deficit and primary deficit, its value. The only concern is this effective revenue deficit which has increased this year. Agar you sirf CSE exam de rahe ho, to problem nahi hai. To itna factual question nahi aayega. Except CSE, if you are giving any exam, maybe of UPSC, assistant commandant, CDS, VDS, kuch bhi de rahe ho, you can expect a question as factual as this. I think assistant commandant mein poocha tha ek do saal pehle.
that in the revised estimates, which of the following deficits has the value has increased? Fact dekho. As per the this particular budget, the revised, as per the revised estimate, whose value has increased? A, B, C, and D. So we have this effective revenue deficit, and then we have its value is going to increase next year. And then we have revenue deficit, effective revenue deficit and all. It is the fiscal deficit whose value has increased with respect to the budget estimates and the revised estimates. Because some schemes of the government, just like agriculture wala, they are effective from 1st of December 2018. Rather than budget, which is regarded as the financial planning of next year. Next year chodo, next year to election hai. So, dole to abhi de nahi hai. So, they started giving to from the 1st of December 2018. Next we have is the introduction of the present state of Indian economy or the context of the budget we have. Is first we need to understand the context and some of the challenges. Likho kuch. Abhi padhaunga. Agriculture wala padhaunga. Because aapne scheme hi effective kar diya 1 December 2018 se. To uske liye aapko 20,000 crore extra dena pad raha hai. To present ka expenditure increase hoga, to borrowing increase karni padegi aapko. Usually budget next year se applicable hota hai. So jo schemes hoti hain ya to March se aati hain, April se aati hain ya May se aati hain next year. इसी में आपने रेट्रोस्पेक्टिव बेसिस पे आपने सब्सिडी देना अलाउ किया. सो वो जो फर्स्ट 6,000 रुपीज का जो है ये टोटल, सो तीन इंस्टॉलमेंट में जाना है. सो एक इंस्टॉलमेंट आप इसी फाइनेंशियल ईयर में दे रहे हो, बाकी तीन इंस्टॉलमेंट अगले साल का नेक्स्ट करोगे, विच इज अल्टीमेटली कॉजिंग है नेट बोरोइंग ऑफ 20,000 करोड़. इसलिए है वो. नेक्स्ट, पहले बिफोर कमिंग टू दिस पर्टिकुलर थिंग, फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द बजट इज. So we say budget is a political instrument as well as an economic tool to implement the policies of the government. So when we say budget is a political instrument, first we need to understand in which environment this particular budget has been laid down. So first to ek to Congress wala, Congress victory of in some of the state level legislations we have is which forced the government to increase the outlay of the welfare schemes. Plus the opposition party, they also came up with the concept of the universal basic income, although for the first time economic survey, but government ne us time pe isko promote nahi kiya, and now the Congress has started promoting the concept of the universal basic income. Ab kya hota UBI pre ke liye aayega, which of the following are the components of UBI? Means mein directly kya puchega ki this exclusion inclusion errors of the DBT we have, last mile connectivity wala jo error chal raha hai, etc, and all challenges. Anyways, what is UBI except the full form? हाँ, दो ही हैं, यूनिवर्सैलिटी एंड द अनकंडीशनैलिटी. द एजेंसी चॉइस वी हैव इज थ्री पिलर्स हैं, बट द प्रॉब्लम इज इंडिया में तो चलेगा नहीं. धीरूभाई अंबानी को अगर आपने 10 रुपए भी दे दिया, इट्स अ पॉलिटिकल सोसाइटी. सो इकोनॉमिक सर्वे सेड है देसी वर्जन ऑफ इंडिया, दैट इज एक्सक्लूजन क्राइटेरिया लगा दो इसमें, जस्ट लाइक सोशियो इकोनॉमिक सेंसस में या 10% रिजर्वेशन में है, कि क्या क्या क्राइटेरिया है 10% रिजर्वेशन के, एक्सक्लूजन क्राइटेरिया 8 लाख एंड 5 हेक्टेयर ऑफ 5 एकड़ एक इज इक्विवेलेंट टू कितना हेक्टेयर? 2 हेक्टेयर 2 हेक्टेयर 2 हेक्टेयर इक्वल्स टू 5 एकड़. नेक्स्ट 1,000 yards म्युनिसिपैलिटी वाला जो होगा उसके केसेस में आएगा. सो ये एक्सक्लूजन क्राइटेरिया हो गया आपका, एंड ये तो यूबीआई में हुआ. सो सेम एक्सक्लूजन क्राइटेरिया कैन बी यूज इफ यू आर पेइंग सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस में था, 4 व्हीलर है आपके पास तो आप एक्सक्लूड हो जाओगे एटसेट्रा. नॉट डू यू थिंक दिस 10% रिजर्वेशन इज अ गुड इनिशिएटिव? थोड़ा इंटरव्यू के क्वेश्चन पूछ लेते हैं. स्टेट तो अपने लेवल पे कर ही सकता है, क्यों? सारे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बेटा 50% स्टेट से थोड़ी पास होता है. स्टेट्स का तो स्टार्ट भी हो गया है, गुजरात आई थिंक स्टार्टेड एंड वन मोर स्टेट, 2-3 स्टेट्स ने, महाराष्ट्र ने भी स्टार्ट कर दिया. देखो वो बोलते क्या है वो अलग है, और सुप्रीम कोर्ट क्या बोलता है वो अलग है. एनीवेज, बट प्रेजेंट के केसेस में तो नहीं है, एट प्रेजेंट इट इज नॉट रिक्वायर्ड. एनीवेज वो क्वेश्चन अलग है. माय क्वेश्चन इज, डू यू थिंक दैट द 10% रिजर्वेशन इज अ गुड स्टेप बाय द गवर्नमेंट? नो,
नो, डायरेक्ट यस नो में खेल लेते हो यार तुम, सही बच्चे हो। एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में तो है, गवर्नमेंट जॉब छोड़ दो, एजुकेशन इंस्टीट्यूट में भी तो 10% दे रहा है। शॉर्ट टर्म में सही है, लॉन्ग टर्म में खराब है। शॉर्ट टर्म में तो सोशियो इकोनॉमिक वाला, सोशल और एजुकेशन बेसिस का भी दिया था। सोशल में एजुकेशन का तो अलग ही रीजन है, मराठास को आप महाराष्ट्र में दे रहे हो उसके लिए थोड़ी ले रहे हो। रिजर्वेशन इज अ पॉलिटी, पॉवर्टी एलिवेशन चाहिए कहा उनको? नहीं, ऐसा सोचा भी नहीं है, ऐसा चल भी नहीं रहा है। नो, यू रॉन्ग इंटरप्रिटेशन। एनीवेज, ही गॉट सेलेक्टेड इन बिहार पीसीएस एट द रैंक ऑफ एसडीएम, कांग्रेट्स। पार्टी रखी मिठाई वहां, खाके तो जाना। 15 दिन हुए हैं उसको रखे हुए, बस खाते हुए जाना। रिजल्ट परसों ही आया। इकोनॉमिक क्राइटेरिया रखा है वो बहुत ही ड्रास्टिकली चेंज हो सकता है। 1 लाख जो रखा है वो मतलब आज, मतलब कि 1 लाख अगर कल मेरी 9 होगी और फिर उसके बाद में अगर 7 होगी तो हाउ विल यू डिसाइड हु इज एलिजिबल? एवरेज लेता है यार, 1 साल का थोड़ी लेगा। क्यों, वो क्रीमी लेयर ओबीसी में नहीं है क्या? ये तो उसमें 3 साल का एवरेज नहीं है क्या? तो वहाँ लोग यहाँ नहीं चलेगा, ऐसा थोड़ी चलता है। इम्प्लीमेंट मतलब छोटा माइन्यूट माइनर सा ग्लिच है। कौन कौन किस किस को बेनिफिट हो रहा है इससे? सुना, अटेम्प्ट बढ़ रहे हैं। नहीं नहीं, ये इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को ओबीसी वाले 3 अटेम्प्ट मिल रहे हैं, सुनने में आ रहा है। वो तो यूपीएससी नोटिफिकेशन ही बताएगा कि 1 एक्स्ट्रा अटेम्प्ट 2011 वालों को भी दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, वो सब तो अलग है। उसमें कि मैं पूछ क्या रहा हूँ, तुम बता क्या रहे हो? पूछना, डिस्कस करना है, हटाएं, चलो आगे पढ़ेंगे। So how can you say कि adequately representation cannot be assured by this reservation? Then how, what percentage of the SC/ST are actually being represented? Do you think they have 15% of the reservation? Their actual intake is not 15%. That's less. अरे means, ये तो means हुआ ना बेटा। ये तो मींस हुआ, व्हाट इज मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड ऑल, व्हाट आई एम आस्किंग, व्हाट इज रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी वाइडेंड और नॉट? व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट कि कॉन्स्टिट्यूशन में इतना ही लिखा है तो उसके अगेंस्ट में, द क्वेश्चन इज कि वेदर व्हाट इज रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी अमेंडेड एंड इकोनॉमिक बेसिस पे शुड ऑल्सो बी एडेड और नॉट, दिस इज द क्वेश्चन विच आई एम आस्किंग, नॉट कि कॉन्स्टिट्यूशन में है, बिकॉज नाउ एट वॉज द एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन इकोनॉमिक तो हो गया ना। बड़े 95% से ज्यादा चाहिए क्या उनको? लेस देन 8 लाख में 95% पॉपुलेशन है। कम करो, कम, ज्यादा डिमांड तो कोई नहीं करेगा। नहीं, ये पॉइंट वो मजे नहीं आ रहे हैं। एवरेज अब भी 50% ही मार्क्स देंगे इंटरव्यू में इसमें हम। नहीं, जिस तरीके से पास किया उसमें क्या मतलब, उसमें क्या क्रेडिट है, वो नहीं पूछेगा ना, बोर्ड पागल थोड़ी है कि हाँ। बिहेवियर चेंज आ जाएगा। एक मान लेते हैं जैसे कि आईटीआई को क्यों, आईटीआई के कोर्सेज को क्यों यूनिवर्सिटीज में होना चाहिए, सो दैट यू पीपल विल स्टार्ट गिविंग सम, नीति आयोग ने बोला था। हाँ, होगा होगा, फर्स्ट एक होगा, बट होगा नहीं रिजर्व, वेदर रिजर्वेशन इज नॉट बिलोंगिंग टू, इज नॉट गोइंग टू चेंज योर माइंड सेट फॉर द कास्ट। आपको क्या लगता है, एससी के अंदर, विद इन एससी आपके अंदर कास्ट सिस्टम नहीं होता, विद इन एसटी नहीं होता, सबको तो रिजर्वेशन मिला हुआ है, उसके अंदर भी तो हायरार्की है, कास्ट के अंदर भी हायरार्की। सो रिजर्वेशन इज समथिंग डिफरेंट एंड कास्ट विद इन कास्ट इज समथिंग डिफरेंट, उसके अंदर भी डिस्क्रिमिनेशन तो चलेगा ही।
नहीं वो स्वैपिंग हो जाता है एक्सेप्ट इन राजस्थान एंड ऑल. राजस्थान में ओबीसी की कट ऑफ 10 नंबर एक्स्ट्रा जाती है, 12-15. ओके जी, अपोलॉजी सर, रियल अपोलॉजी. फिर वो अरे सोचो भाई, होना चाहिए नहीं होना चाहिए, कोई अच्छा आंसर क्यों नहीं मिल रहा है. Forget about 8 lakh. Let's what figure you want? 5 lakh. Make it 5 lakh. Now, do you think that reservation should be given on the basis of economic status or not? Is the question. Follow. Next, तुझे क्या लगता है? 2 महीने की preparation में interview preparation होती है? नहीं होती बेटा. 2 महीने में नथिंग कैन बी चेंज एक्सेप्ट वी टेक करंट अफेयर्स और विल क्रैम द फैक्ट्स एंड ऑल. पर्सनैलिटी चेंज नहीं होती 2 महीने में, वो तो शुरू से ही जो डेवलप होगी वही होगी. सेम ही तो प्रॉब्लम है कि मेंस लिखते रहते हो और इंटरव्यू कॉल नहीं आता, और इंटरव्यू देते रहते हो और 130 140 आता रहता है. बिकॉज तेरे जैसे बच्चे होते हैं. अंबेडकर नहीं पूछे, क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है आपको लगता है क्या? क्यों, ये तो पैरामीटर ही अलग है, क्राइटेरिया अलग दे दिया. सॉरी, रिजर्वेशन इटसेल्फ इज नॉट अ नेगेटिव कॉन्सेप्ट. क्या है ये लूप होल? अरे बेटा, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में भी तो दे रहे हैं, उसको क्यों बोल रहे 2 लाख नई सीट्स इंक्रीज किए हैं ताकि दे हैव मोर रिप्रेजेंटेशन इन केस ऑफ द एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, सो दैट दे बिकम एलिजिबल फॉर द न्यू लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज. व्हाई वी आर कंसंट्रेटिंग ओनली ऑन द गवर्नमेंट जॉब इज ओनली 0.1, द गवर्नमेंट जॉब इज, यू आर एम्पावरिंग द न्यू प्रेजेंट यूथ टू गेट द और टू टेक दिस लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज. तो चल ही रहा है अभी. इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को स्कॉलरशिप मिलता है, हर जगह मिलता है. हाँ देखो, जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाना है तो सुप्रीम कोर्ट ही है ये, तो और कहाँ चलोगे, वो सहारा तो लेना ही पड़ेगा. सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाने से मना किया, केस तो एक्सेप्ट किया है, प्रिजुडिस तो मैटर है, लास्ट में तो वही करोगे. बट एनीवेज, इन सच टाइप ऑफ द क्वेश्चंस यू हैव टू बी टेक द प्रो गवर्नमेंट स्टैंड, बिकॉज दिस इज द प्रेजेंट पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट, यू जस्ट कैन नॉट क्रिटिसाइज इट. यू हैव टू टेक द स्टैंड अलॉन्ग विद द गवर्नमेंट एंड देन यू कैन क्रिटिसाइज ऑन द बेसिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट वाला जजमेंट, एंड देन फाइनली द कंक्लूजन शुड बी द मैटर इज प्रिजुडिस, दैट इट विल बी डिसाइडेड बाय द सुप्रीम कोर्ट. वीकर इकोनॉमिक वाले बेसिस पे होना चाहिए. और कुछ है क्या, कोई और कुछ पॉइंट बचे? फिफ्टी % जो बेसिक डॉक्ट्राइन है वो तो सोशल और एजुकेशन बेसिस का है ना. ये तो नया पैरामीटर ले आए आप इकोनॉमिक वाला, तो सुप्रीम कोर्ट ही बताएगा कि हाँ ये वॉयलेट कर रहा है या नहीं कर रहा है. उसका यूज कैसे करोगे? इफ आई एम सेइंग ए, ये तो वही हो गया ना, एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट्स, ए प्लस बी इक्वल्स टू सी. मैं तो कह रहा हूँ ए नहीं है, ए डैश है. वो
बी डैश है, तो आप कह रहे हो सी शुड नॉट बी मोर देन 50, आई एग्री, बट दिस इज नॉट ए प्लस बी, दिस इज ए डैश प्लस बी डैश, और प्लस वैसे वैसे भी एग्जेम्पशंस तो दिए ही हैं तमिलनाडु एंड ऑल में, सो दिस नॉट अ यूनिवर्सल वाला कि हाँ वो तो सुप्रीम कोर्ट देता है, हाँ ये भी तो एक्सेप्शन है, ये कहाँ जनरल नॉर्म है, फर्स्ट टाइम आ रहा है, इट इज एन एक्सेप्शन ऑन द बेसिस ऑफ इकोनॉमिक स्टेटस, दिस इज एक्सेप्शन फॉर द फर्स्ट टाइम इन 70 इयर्स। ये किसने कहा कि 9th शेड्यूल में है तो वो नहीं काउंट होगा? सेवेंटी थ्री के बाद में जो भी है वो सब रिजर्वेशन में आएगा। अच्छा ठीक है, बाद में बात, चलो चलो ठीक है, ये अनएंडिंग होते हैं क्वेश्चंस, खत्म, रिजर्वेशन वाले बाद में ले लेंगे इंटरव्यू के टाइम। कंटेक्स्ट ऑफ द बजट इज, लिखो कंटेक्स्ट ऑफ द बजट, कंटेक्स्ट ऑफ द बजट इज यूबीआई, यूबीआई और द डिस्कशंस ऑफ यूबीआई, द नेक्स्ट इज वाइड स्प्रेड स्ट्रेस इन फार्म सेक्टर, widespread stress in the farm sector. Next, informal sector disruption, ye sirf mains ke liye hai word disruption, not for interview, due to demonetization and GST. Finally, next we have is the challenges. So challenges in the implementation because of quick rollout of implementation challenges because quick rollout of schemes from current year. Quick rollout of schemes from current year. Now that you don't have at present the enabling infrastructure, third mile connectivity nahi hai, last mile, how you will implement it. Next is breaching the fiscal targets plus off budget expenditure like FCI dues. So 1 lakh crore is the government is supposed to pay to FCI, which this side will pay next year. इस साल का fiscal deficit का target breach नहीं होगा. Of और कौन-कौन से example हैं of budget expenditure के? वो तो PSUs का सब total. One is PSUs. Next. मनरेगा में क्या off budget है बेटा? Outlay देता है उसमें 60,000 crore का. नहीं वो तो सारी स्कीम्स का लगा लेते हैं हम, डिलेड पेमेंट इन स्कीम्स, दैट इज नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मेंशन है कहाँ क्या होना है, ऐसा नहीं होता कहीं कुछ करते रहते हैं। सीएजी ने क्या बोला था? नहीं वो मुझे पता है क्या बोल रहा है, एग्जैक्ट क्या बोल रहा है ये बताओ। आई नो व्हाट इज कैश बेस्ड अकाउंटिंग एंड अक्रूवल बेस्ड अकाउंटिंग एंड व्हाट इज मेंशन कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, और आप मुझे ये बताने वाले थे कि एआरसी ने क्या बोला था, हाँ कि कैश बेस्ड अकाउंटिंग होना चाहिए या अक्रूवल बेस्ड अकाउंटिंग, अक्रूवल बेस्ड, एआरसी ने कहा था इंडिया इज नॉट येट प्रिपेयर्ड फॉर अक्रूवल बेस्ड, कैश बेस्ड अकाउंटिंग होना चाहिए एट प्रेजेंट, कुछ भी मत लिख के आ जाना। Anyways, ARC for the first time actually this major commission has recommended that the time is not right for India to go to the accrual based accounting. Otherwise, फिर I think South Africa या किसी का उसने case study दिया था कि at the very early stage they have implemented accrual, फिर उसको roll back करना पड़ा cash based में। तो जो public sector undertakings हैं उसमें allowed है accrual based accounting. Government accountings में ministries के में now we have is only the cash based accounting. So CPSEs are allowed to go for this thing. Also including the department. So railway department etc. and all, they can go with the accrual based account, not with the government. Google करो थोड़ा, सब हम पढ़ा देंगे तो खुद क्या करोगे, पढ़ो accrual, homework लिखो,
गुड आई समटाइम्स आई आई थैंक स्टूडेंट्स लिखो ये व्हाई आर व्हाई रेलवे वाज इन प्रॉफिट इन 2004 गूगल करो क्या किया था लालू यादव जी ने और वो और ये और इस साल वाला जो ऐड किया था वो सेम कैश और अक्रूवल जिसको पढ़ोगे तो कैश और अक्रूवल समझ में आ जाएगा कि अक्रूवल क्या होता है कि जब आप अभी अगर सपोज यू गेट सेलेक्टेड दिस ईयर और द नेक्स्ट ईयर तो आपकी जो पेंशन की लाइबिलिटी है वो अभी से काउंट होनी चाहिए या लास्ट में काउंट होनी चाहिए तो उसको अक्रूवल कहते हैं 60 ईयर्स के एज पे गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर में जाएगा तो उसको कैश बेस्ड कहते हैं बाकी गूगल बाबा बता देंगे एनीवेज सो फिस्कल ऑफ बजट एक्सपेंडिचर के एग्जांपल बता रहे थे भूल जाते हो यार तुम सब रिकैपिटलाइजेशन ऑफ द बॉन्ड्स रिकैपिटलाइजेशन गुड देन वी हैव ऑफ बजट एक्सपेंडिचर फॉर द स्टेट कैन बी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम सेक्टर स्कीम्स वाला उसके बजट में नहीं हो रहा है बट एक्सपेंडिचर हो रहा है देन वी हैव कंटिंजेंट लाइबिलिटी होता है कुछ ये क्या होता है इसमें नहीं बजट एक्सपेंडिचर खत्म नेक्स्ट कंसेप्ट इज कंटिंजेंट लाइबिलिटी एट प्रेजेंट लाइबिलिटी नहीं है बट फ्यूचर में बन जाएगा आई थिंक कभी एग्जाम्पल दिया होगा वेन यू टेक द लोन एजुकेशन लोन लिया आपने so, कुछ एक चाहिए होता है ना वन सपोर्टर इज और वन गारंटर इज रिक्वायर्ड सो इफ यू फेल टू रीपे दैट पर्टिकुलर लोन सो उस गारंटर को पे करना पड़ता है सो एट प्रेजेंट देर आर सम लाइबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट दे आर कंटिंजेंट लाइबिलिटी जस्ट लाइक उदय बॉन्ड में गवर्नमेंट गारंटी दिया बॉन्ड में गवर्नमेंट गारंटी दिया बट अगर लाइबिलिटी बन गया इन फ्यूचर तो अभी आपका वो कंटिंजेंट लाइबिलिटी है सो कंटिंजेंट लाइबिलिटी इज ऑल्सो अ रीजन ऑफ इंक्रीज इन द पब्लिक डेट ऑफ द गवर्नमेंट और डेट टू GDP रेशियो भी है सो लास्ट ईयर सर्वे ने कहा था दैट यू नीड टू फोकस अपॉन दिस कंटिंजेंट लाइबिलिटी ऑल्सो इनडिस्क्रिमिनेट गारंटी मत दो सो पढ़ा होगा शायद एक लैंड डेवलपमेंट बैंक होता है कुछ टाइप ऑफ बैंक्स में पढ़ा होगा इन दिस लैंड डेवलपमेंट बैंक और म्यूनिसिपल बॉन्ड्स फॉर एग्जाम्पल उसकी खुद की क्रेडिबिलिटी तो होती नहीं है सो द स्टेट दे गिव द गारंटी नाउ इफ द म्यूनिसिपैलिटी ऑफ दिस लैंड डेवलपमेंट बैंक फेल्स टू रीपे द फंड इट नीड्स टू बी रिटर्न बाय द स्टेट गवर्नमेंट इट मीन्स इन सच सिनेरियो कंटिंजेंट लाइबिलिटी इज बीइंग कन्वर्टेड इनटू एक्चुअल लाइबिलिटी सो वो गारंटी थोड़ा कम देना चाहिए एंड देन लास्ट चैलेंज वी हैव इज इंक्रीज इन इन्फ्लेशन इंक्रीज इन इन्फ्लेशन कॉमा इंटरेस्ट रेट इन्फ्लेशन कॉमा इंटरेस्ट रेट्स एटसेट्रा क्यों होगा ये बिकॉज गवर्नमेंट बोरो कर लेगा तो क्राउड आउट हो जाएगा प्राइवेट सेक्टर कॉस्ट ऑफ बोरोइंग इंक्रीज हो जाएगा उसका तो फिर इन्वेस्टमेंट ऑफ द प्राइवेट सेक्टर विल डिक्रीज एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ विल डिक्रीज एटसेट्रा एंड ऑल एंड FDI flows from India to USA. हाँ फ्लाइट ऑफ कैपिटल पूछ रहा है उसको कहते हैं फ्लाइट ऑफ कैपिटल वी हैव इस बेसिक कंसेप्ट ये होता है किसी भी इकोनॉमिक्स में एक ही बेसिक कंसेप्ट है जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा रिटर्न वेरी सिंपल क्वेश्चन नाउ यू हैव टू डिसाइड कि व्हाट इज योर रिस्क एपेटाइट दिस इज द आयरनी ऑफ वर्ल्ड इकोनॉमी 2008 क्राइसिस हैपेंड बिकॉज ऑफ द लेमन ब्रदर फाइल्ड बैंकरप्सी विच बिलोंग्स टू द USA But majority of the funds which was invested in these developing countries, they started taking off from these developing countries and going back to the host country. वहीं पे तो problem था। मतलब जहाँ earthquake आ रहा है वहीं भाग गए सब। The reason was, even in its worst form, USA economy is more stable than the developing countries. Worst case scenario में this actually happened when the trickle down took place in all these countries and all. So ultimately, what was proved is that now the USA is being more, still being regarded as more robust. Most stable economy in comparison to other thing. So the moment these individual investors which were invested in these developing countries, when they realize that USA ke andar hi agar interest rate increase ho raha hai, so why to come to India? Why invest karke wahi return le lenge? India mein aaoge, phir Modi saab ki jagah phir dusra aa jayega, phir GST change, instability aayegi, economic growth rate decrease hoga, plus governance trap bhi to hai yahan. कहा मूवी देखने को कहा था देखा था क्या
गैंग्स ऑफ वासेपुर, यूजली तो छत्तीसगढ़ का ग्रोथ रेट मैक्सिमम होना चाहिए, नेचुरल रिसोर्सेज आर सो चीप देयर, होता तो नहीं है, एफडीआई तो नहीं जा रहा वहां पे, क्यों? लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज इज देयर, इज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है वहां पे, इंस्टीट्यूशंस. So we have, when USA, this Federal Bank started increasing its rate of return, it means, yahan wale jo investor the, which earlier which had invested in India, they started taking their money back from the developing countries and started investing in USA, so that they have to take less risk. Aage samajh mein? Ab ek question hai. Why we have, whenever any of these quantitative measure increases, it means CRR, SLR, bank rate, liquidity adjustment facility, repo, reverse repo. The impact is same. ये पहले भी शायद हम बोल दिया कि जब repo rate बढ़ता है तब भी money supply कम हो रहा है और जब reverse repo rate बढ़ता है तब भी money supply कम हो रहा है. एक में RBI inter, एक में RBI loan ले रहा है, एक में RBI loan दे रहा है, पर दोनों ही cases में market की liquidity तो decrease हो रही है. ऐसा कैसे हो गया? पुराने स्टूडेंट छोड़ दो, वी हैव दिस एग्जैक्टली सेम ही क्वेश्चन है वो. दिस इज इकॉनमी, आरबीआई, और इकॉनमी में हो गया एक बैंक एसबीआई, अज्यूम कर लो. व्हाट इज रेपो रेट इन विच आरबीआई गिव्स लोन, उसका इस लोन के अगेंस्ट में एक इंटरेस्ट रेट मिल रहा होगा. सो ये इंटरेस्ट रेट आपने इंक्रीज किया, दूसरे में आरबीआई इज टेकिंग लोन अगेंस्ट विच इज इट इज गिविंग इंटरेस्ट रेट, और ये इंटरेस्ट रेट आपका इंक्रीज हुआ. तो इफेक्ट तो ऑपोजिट होना चाहिए ना, दोनों का इफेक्ट सेम कैसे हो सकता है? एक में आरबीआई लोन ले रहा है और ज्यादा पैसा दे रहा है बैंक को, तो लिक्विडिटी बढ़ना चाहिए ना, और दूसरे में लोन ले रहा है और इंटरेस्ट रेट दे रहा है तो लिक्विडिटी बढ़ना चाहिए इकॉनमी का. बट इंपैक्ट तो सेम ही है, एग्जैक्टली सेम रिप्लाई है व्हाट वी जस्ट डिस्कस्ड यूएसए वाले में. दोनों ही के केस में when RBI is in a situation to give you high returns, why SBI will give you a loan? When they can lend to RBI with least risk percentage and can get very high returns, why they will lend you? Liquidity तो कम ही होगा यहाँ पे, ऊपर वाले में तो होना ही है, because आप RBI से loan ले रहे हो, फिर आपने lend कर दिया, आगे ज़्यादा return मिल रहा है. So दोनों ही cases में liquidity बढ़ जाता है या दोनों ही cases में liquidity कम हो जाता है. Answer is same for the USA also. एग्जैक्टली, इन ऑल इकोनॉमिक जितना रिस्क उतना रिटर्न, वेरी सिंपल. कम रिस्क देके ज्यादा रिटर्न मिल रहा है तो फिर रिस्क की लैंडिंग क्यों करनी है? दिस इज ऑल्सो द रीजन वाई वी नीड पीएसएल, प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग, बिकॉज फार्मर तो आपको ज्यादा इंटरेस्ट देता है ना. इन्फोसिस विल गिव यू लेस इंटरेस्ट रेट बिकॉज वो एसबीआई की जगह आईसीआईसी से बोरो कर लेगा, आउटसाइड इंडिया से बोरो कर लेगा. ऑल्दो द फार्मर इज गिविंग यू मोर इंटरेस्ट रेट, बट फिर भी बैंक उसको लोन नहीं देता, रीजन इज रिस्की है. So even though the Indian economy is giving more interest rate, USA वाला आएगा नहीं इंडिया में, because USA के अंदर ही extra return मिल रहा है. Answer is same. Anyways, economics में ले गया मुझको, भावनाओं में बह गया मैं, apologies. India is a bright spot. से bright spot किसने कहा था इंडिया को? State PCS like question है. World Bank था या IMF था? I think IMF था. IMF said bright spot to India. India is the fastest growing major economy of the world. More than China, of course. Then we have economic growth is from 11th largest to 6th largest. Now we have inflation has been decreased from the double digit to 4.6%. And recently, I think in the month of December and November, it is 2.4-2.5% is there. So again, breach karoge aap inflation targeting ko of less than 2% wala target. Good. Next, we have the current account deficit, which has decreased from almost 6% to 2.5%. And FDI came as $240 billion in last 5 years because of various initiatives taken by the government, just like अरे initiative होता, ease of doing business is a concept, उसके अंदर multiple steps लिए हैं. एक तो relaxation of norms किया, majority of the FDI को directly allow किया, plus FIPB. अब mains में question आएगा कि what are the benefits or the negatives of FIPB. Prelims में question आएगा present scenario क्या है, FIPB हट गया तो permission है नहीं है कैसे, individual ministries देते हैं आपके permission से ना, ये होगा pre और mains में difference. और interview में question आएगा कि ये 40 billion, ये 240 billion dollar है, तो उसमें से automatic route में कितना है, with permission वाले में कितना है. So roughly 90% comes through the automatic route we have, which is an example. In the board, या तो एकदम factual question पूछेंगे या फिर आपको लाने पड़ेंगे फैक्ट्स, थोड़ा बहुत, वेरी वेरी लेस चांसेस,
कि एकदम फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछ लें, बट एनीवेज बाद में डिस्कस करेंगे वो वाला. दिस द नॉर्म्स विच आर बीइंग शेयर्ड विद द मेंबर्स एक्सप्लिसिटली मेंशंस कि आपको फैक्चुअल क्वेश्चंस नहीं पूछ रहे हैं. जो पैनल हमने बुलाया था यहाँ पे दो बोथ दे वर लाइक सिटिंग इन द यूपीएससी बोर्ड फॉर लाइक विनीता मैम वाज फ्रॉम 2003 टू 2013 इन यूपीएससी एंड वजाहत सर ही वाज आल्सो देयर एंड देन द डायरेक्टर ऑफ लबाजना. तो दे शेयर्ड कि लाइक एक्सप्लिसिटली इट इज बीइंग मेंशनड कि आपको फैक्चुअल नहीं पूछना है, बट फैक्चुअल तो पूछता ही हूँ. दिस इज वट देयर प्रेरोगेटिव इज, वट दे वॉन्ट टू डू इज दे आर डिसाइडिंग इट. एनीवेज द फैक्चुअल कैन बी एज फैक्चुअल एज कि इंडिया का एक्सपोर्ट की वैल्यू कितनी है, टॉप थ्री कौन कौन से हैं और उसकी वैल्यू कितनी है. दिस फैक्चुअल लास्ट तीन साल का ट्रांसक्रिप्ट देखोगे तो दिस कैन बी एज फैक्चुअल एज दिस. और सिविल इंजीनियरिंग वालों से तो बहुत अच्छे. कौन कौन है सिविल इंजीनियरिंग का? बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं कि ये अगर मुझे दीवार तोड़ के और नेक्स्ट वाले रूम को करना है तो इस वाले एंगल को कितने डिग्री से कर्व करना होगा. उसी को बता देना, मुझे समझ में नहीं आया, मैंने पूछा भी नहीं. नेक्स्ट वी हैव इज द मेजर रिफॉर्म्स वी हैव इज क्वेश्चन. ये सेम ही लगता है मुझे कि वो सामने वाली टंकी में अगर 1000 लीटर पानी है तो मेरे वॉलेट में पैसे कितने हैं. कुछ भी यार. द मेजर रिफॉर्म्स और द मेजर फोकस ऑफ द गवर्नमेंट इज, इस पे क्वेश्चन यू कैन एक्सपेक्ट इन प्रीलिम्स. फर्स्ट वन इज रिलेटेड टू द क्लीन बैंकिंग सिस्टम इज. So in the clean banking, first we have is this insolvency in the bankruptcy code we have. In the insolvency in the bankruptcy code, there has been almost, I think 3 lakh crores has been recovered out of the total 10 lakh crores. Total NPA jo bana hua hai is 10 lakh crores we have is. So this spurt in NPA, or the recent increase in NPA is because of two reasons. Ek to hua stalled projects, likho stalled projects and low capacity utilization. Demand nahi hai. Low capacity utilization and stalled projects we have. So stalled projects usually government sites hain. Low capacity utilization is because demand nahi hai. Next is 4 hours by the bank that we discuss, Project Sashakt mein discuss kiya tha. Then this end of phone banking. Kya hota hai phone banking? Previous wali class mein discuss kiya tha. One girl was sitting there and she was confused between the internet banking and the phone banking. She thought ki phone banking matlab mobile banking. नहीं, दिस फोन बैंकिंग मीन्स फोन कल्चर दैट वी हैव. उसको लोन देना है, इतने रुपए का देना है, एटसेट्रा एंड ऑल. सो दिस हैज बीन अबॉलिश्ड एंड देन वी हैव दिस बैंक अमलगमेशन इज देयर. सो दिस मर्जिंग ऑफ द बैंक्स वी हैव इज फॉर इकोनॉमीज ऑफ स्केल, इंप्रूव्ड एक्सेस, लार्जर ज्योग्राफिकल रीच वी हैव इज एटसेट्रा. ये पढ़ा है क्या ये मर्जिंग ऑफ बैंक्स? पढ़ा देंगे. है या नहीं? पढ़ा देंगे. देन द रीसेंट पीसीए वाला क्या क्राइटेरिया था पीसीए का? नेट एनपीए एंड नबार्ड वाला. नबार्ड भी है क्या? उसने भी पीसीए लेके आया नबार्ड, RR20 के लिए लेके आया. सेम क्राइटेरिया भी है. एंड देन वी हैव 3 बैंक्स विच केम आउट ऑफ दिस थिंग बिकॉज ऑफ देयर गुड परफॉर्मेंसेस. व्हाट यू सेड इज बैंक ऑफ महाराष्ट्र, बैंक ऑफ इंडिया एंड क्रीमी लेयर बैंक वी हैव इज ओबीसी. नेक्स्ट सो द करप्शन इज, ये एससी एसटी में भी क्रीमी लेयर होना चाहिए क्या? आई विल जस्ट टच इट, आई विल बिहेव लाइक अ केजरीवाल, जस्ट स्टार्ट द डिस्कशन एंड देन टेक अ यू टर्न. सो नेक्स्ट वी हैव इज करप्शन. सो विद इन द करप्शन वेरियस इनिशिएटिव्स वी हैव रेरा. रेरा भी शायद नहीं कराया, वो भी पढ़ाएंगे. मीन्स वाले टॉपिक्स आएंगे एक्चुअली. रेरा इज देयर, बेनामी ट्रांजेक्शन, ये भी शायद नहीं पढ़ाया, आ जाएगा सब प्री से पहले एक बार तो टच कर लूंगा ये सब. एंड देन ये पढ़ाया एफईओ, फिजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर. जल्दी जल्दी बता दो 5 प्रोविजंस. 100 करोड़ से ज्यादा होगा. नेक्स्ट स्पेशल कोर्ट तो बना हुआ है ना, पीएमएलए ने सेटअप कर रखा है. प्रॉपर्टी अटैच तो पहले भी था, नया क्या है? अरे प्रॉपर्टी अटैचमेंट तो पहले भी था बेटा, नया क्या है? ऑल द प्रॉपर्टी कैन बी अटैच, नॉट ओनली रिलेटेड टू द फिस्कल क्राइम, दैट्स सॉरी क्राइम.
ठीक है, प्रोविजनल एक महीने के लिए बिना कोर्ट के डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर कर सकते, सिविल राइट्स का टेल हो जाएंगे। एंड उससे तो ऑलरेडी स्पेशल कोर्ट्स बनाने हैं आपने, वो तो ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड है। एंड शुरू शुरू में ही तो पढ़ाया था शायद फिजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एंड ऑल, एनी अदर प्रोविजन, और फिर उसके बेनिफिट्स भी बताए थे, विलफुल डिफॉल्टर। नहीं रेट्रोस्पेक्टिव तो नहीं था, पता नहीं, बट रेट्रोस्पेक्टिव तो नहीं लगेगा। हाँ वो लगाया कैसे है, तो एग्जिस्टिंग केस चला हुआ या नए वो फ्रेम किया होंगे इसके केस में, नहीं रेट्रोस्पेक्टिव तो नहीं होगा, आप कहाँ रेट्रोस्पेक्टिव जाओगे, तो प्रेजेंट केस चल रहा होगा ना, नए चार्जेस फाइल किए होंगे। इट्स नॉट कि इट हैज बीन फ्रीड बाय द कोर्ट, उससे तो जजमेंट नहीं आया ना उस पर, सो एग्जिस्टिंग केस चल रहा है, उसको रिफाइन करके फर्स्ट रिजोल्यूशन यहाँ से निकल रहा होगा उसके केसेस में, बट अदरवाइज अगर जजमेंट आ जाता तो नहीं कर सकते, तभी तो इन प्री कोर्ट में पेंडिंग केसेस हैं उसमें तो चल जाएगा। अब इंडिया में रेट्रोस्पेक्टिव कुछ नहीं लगने वाला फाइनेंस में, दे हैव लर्नड अ लॉट फ्रॉम द पॉलिसी पैरालिसिस ऑफ वोडाफोन वाला, एफडीआई डिक्रीज ड्रास्टिकली, अब नहीं होगा रेट्रोस्पेक्टिव, अब कुछ नहीं, फाइनेंशियल लॉस ले लोगे आप, उसमें क्या, कच्चतीव आइलैंड में दे हैव एक्सेप्टेड इन द सुप्रीम कोर्ट, सर वो हो गया, इट्स अ फेट अकम्प्ली नाउ, वी कैन नॉट डू एनीथिंग, वी गेव दिस आइलैंड टू श्रीलंका इन 1974-75, अब वापस नहीं ले सकते, फिनिश। समटाइम्स यू हैव टू टेक की डिप्लोमेटिक रिलेशंस एंड ऑल, एनीवेज, नेक्स्ट इज विद रिस्पेक्ट टू द क्लीनिनेस, सो इट इज द लार्जेस्ट बिहेवियरल चेंज कैंपेन ऑफ द वर्ल्ड, लिखो, ये वही है फेलियर ऑफ उज्ज्वला, सुना है क्या उज्ज्वला स्कीम, एलपीजी 5 करोड़, उज्ज्वला प्लस 8 करोड़, बट लास्ट पहले उज्ज्वला था 5 करोड़ का टारगेट, उसको चेंज किया 8 करोड़, नेम चेंज किया उज्ज्वला प्लस, वापस ले आए उज्ज्वला नाम चेंज कर, कौन प्लस प्लस लगाना है, टारगेट ही बढ़ा देते हैं, सो प्रेजेंट वी हैव इज उज्ज्वला इज 8 करोड़, बट दिस इज द इवोल्यूशन ऑफ द 8 करोड़ इज, एनीवेज वो उसमें अच्छे से काम क्यों नहीं कर रहा है, बिहेवियर चेंज भाई, आदत ही है कि वो चूल्हे पे रोटी खानी है तो फिर आप कैसे चेंज करोगे, जनरेशन से वो बॉब करके लेके आ रहे हैं। अरे मोदी जी इज मोदी जी, ही नोज हाउ टू प्ले विद द फैक्ट्स, ही गेव 10 लाख करोड़ टू बिहार बिला के अब तक, ही गेव 10 लाख करोड़ टू बिहार, उसको छोड़ो, वो न एग्जाम के लिए रेलेवेंट है न सुनने के लिए रेलेवेंट है, कौन सा इंटरव्यू में, नहीं नहीं यूपीएससी नहीं पूछ सकता, उस पर शक्ल देख के पूछता। Anyways, so behavioral change campaign is there. Next लिखो इसमें that from राष्ट्रीय योजना और national scheme to जन आंदोलन, राष्ट्रीय योजना और national scheme to the जन आंदोलन और national movement. राष्ट्रीय स्कीम टू नेशनल मूवमेंट, और इन हिंदी इट्स इज राष्ट्रीय योजना टू जन आंदोलन, हाउ मेनी विलेजेस वी हैव, 6.5 लाख विलेजेस एंड ऑल, हैबिटेशन का नया डेटा आया, फर्स्ट टाइम मैंने पढ़ा अपनी लाइफ में, 17 लाख हैबिटेशन आर देयर, लिख लो अभी बजट ने दिया नया डेटा, अब 17 लाख हो गया, अगली बार से 17 लाख पढ़ेंगे। हाँ हाँ यार भावना ही नहीं समझता है, 17 point something में 17 याद रहे ये बहुत है, 17 लाख हैबिटेशन फॉर द फर्स्ट टाइम दे केम अप विद दिस, अब उन्होंने एमएसपी की क्रॉप्स भी कम कर दिए, अब मत पूछना, हाँ पता नहीं कहाँ 22 मिनिस्ट्री कहते रह गए 23, कुछ मिनिस्ट्रीज ने 24 भी कह रखा है, अब ये 22 कर रहे हैं, नहीं पहले तो मुझे प्रॉब्लम था 23 और 24 में, सो आई यूज टू से 23 और 24, आप तीनों बोला करूंगा 22 और 23 और 24, तुम देखो कौन सी है कौन सी नहीं, मुझे नहीं पता। एनीवेज सो वी हैव हैबिटेशंस ऑफ 17 लाख्स एंड देन वी हैव विलेजेस ऑफ सम 6 लाख्स, कितने हैं उसमें से ओडीएफ ओपन डेफिकेशन 98% हो गया 5.5, अब ये सब फैक्ट ही है, फजिंग ऑफ डेटा है ये, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो यहां से जयपुर घूम के आओ एक बार बाय ट्रेन, यू विल रियलाइज।
Next we have is this GST and taxation reforms, etc., which we discussed. Then this budget priority areas is, so the first prior, these are the some 10-11 priorities areas of the budget, from which also you can expect a question in pre as well as in mains. The basic focus of your pre, the themes if we talk about should come from these particular 10 themes, 11 themes we have is total. Usne 11 themes nahi diya budget ne. Budget ne bas ek vision, 10 vision diye hai 2030 ke liye. That is different. And this is what I consolidated. This is what I consolidated out of these particular priority areas. So the first priority area we have is the poor and the background classes we have is. So for the poor and background classes, first is the reservation. And now we have a very good line for mains essay as well as for the interview. Likho, the poor have the first right on the resources of the nation. Likhne mein to achha lagta hai. The poor have the first right. Ek Ujjwala pe bhi achhi line hai. The poor have the first right on the resources of the nation. So 10% reservation in education institutions and government services, and 25% of these extra seats, which is equivalent to some 2 lakh new seats, will come. So that to prevent any shortfall for the other class. Sorry. Next we have is MG Narega. So allocation has been increased from 48,000 crore to the 60,000 crore. Interview wale bachcho ko ye sab fact cram kar rahe hain. Kitna outlay last year tha aur kitna outlay abhi hai. And then we have this affordable food grain. So 1.7 lakh crore to sirf NFSA ka ho gaya. And then we have 70,000 crore and all is for the fertilizers we have is. So for agriculture sector only they have. So for agriculture sector only they have the huge subsidy burden is there. Why NFSA, you know, NFSA I think came in 2013. But majority of the states, they were very resistant in implementing this NFSA. Reason was? Transportation and storage is where it comes from. When did it happen? FCI to district tak to distribute karta bechara. They had their own established versions, which NFSA was an individual based approach. 5 kg dena hai. Except वो first वाला जो 35 kg अन्नपूर्णा उसके अलावा आयुष्मान भारत हेल्थ वाला सेम ही रहेगा जब सेंट्रल गवर्नमेंट अगर एक न्यू स्कीम लेके आएगा जिसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है और एक एग्जिस्टिंग स्कीम चल रहा है जिसकी क्रेडिबिलिटी है गुजरात में फॉर एग्जांपल छत्तीसगढ़ में तमिलनाडु में वी हैव अम्मा किचन एटसेट्रा तो दे वर वेरी हेजिटेंट एक्चुअली टू कम अप विद द न्यू स्कीम्स और टू इंप्लीमेंट द न्यू स्कीम्स विच इज टोटली डिफरेंट वो इंडिविजुअल पे है वो हाउसहोल्ड बेस पे चल रहा है वो फ्री किचन कुक फूड दे रहा है यहाँ पे रॉ फूड मिल रहा है एटसेट्रा एंड ऑल दिस वाज द रीजन दैट द स्टेट्स दे वर नॉट वेरी एक्टिव नॉट गुड टू द लोकल वो तो वो ये मना थोड़ी करता आप इसके अलावा कुछ नहीं करोगे अरे वो उस NFSA इज फोकसिंग ओनली अपॉन दिस 2+1 एक एक्स्ट्रा 3 दैट इज नॉट स्टॉपिंग द स्टेट्स फ्रॉम गिविंग सम एक्स्ट्रा फूड्स वो तो दे ही सकते हो ना आप Then next we have is with respect to bridging the rural and urban divide we have is so they have not used this word urbanization but still they have used it that the urban amenities should be provided in the rural areas while keeping the rural soul intact what is the name of that scheme is Pura Tha अब रूर्बनाइजेशन मिशन या श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन जिसको कहते हैं द प्रीवियस नेम ऑफ दिस और द प्रीवियस स्कीम रिलेटेड टू दिस इज पूरा वाज देयर एंड व्हाट इज दिस जेनुरम वो क्या था जेनुरम जवाहरलाल नेहरू अर्बन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन जेनुरम एंड अमृत वाह चेंज इन नेम वेरी गुड एंड Something relevant? 500 सुना है कुछ अमृत एग्जिस्ट जेनुरम नहीं सुना वो बसेज नहीं देखते उस पर जेनुरम लिखा होता है ध्यान ही नहीं दिया बुर्जुआ क्लास है ये क्या आपसे चलने वाले हैं दो ही हैं तो प्रोलेटेरिएट है बस के अंदर बैठा है तो बाहर नहीं दिख रहा यहां पर कैब में बैठा है तो वो नहीं दिख रहा
नहीं तो, और या फिर कीन ऑब्जर्वर नहीं हूं और बेइज्जती करूं बहुत है, देन फिर वो मेंटली यू नो मोबिलिटी नहीं है, मोबिलिटी नहीं होगा तो कैसे चलेगा। ठीक है पढ़ा बहुत सारी, पढ़ाऊंगा यार सब पढ़ाना है वो मुझे। देन वी हैव द सौभाग्य स्कीम, सौभाग्य योजना। सो इन द सौभाग्य योजना, नाउ सौभाग्य इज रियली गुड, आई जस्ट लव इट व्हेन द गवर्नमेंट चेंजेस इट्स स्टैंड। स्किल प्रोवाइड कराएंगे 50 करोड़ को, दो तीन बार टारगेट फेल हुआ तो कहा कि सप्लाई बेस्ड नहीं होगा, डिमांड बेस्ड करेंगे, जिसको स्किल चाहिए उसको। सौभाग्य में करा दिया, अब बोला कि सौभाग्य नहीं हो रहा, चेंज कर देते हैं डेफिनेशन, हु आर विलिंग टू गेट द कनेक्शन दे विल गेट इट। सर टारगेट फेल हुआ तो बोलेंगे विलिंगनेस नहीं है, वेरी सिंपल। सो नाउ दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम दे हैव कम अप विद दिस, ऑल द विलिंग फैमिलीज टू गेट द इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन बाय 2019, मार्च 2019। सौभाग्य इज द हाउस होल्ड बेस्ड अप्रोच। ये हैबिटेशन बेस्ड वाला कौन सा था 100% जिसमें अभी अचीवमेंट हुआ, व्हाट्स द नेम, इंदिरा गांधी भूल जाओ, वो खत्म हो चुका है, वो दौर चला गया, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, ग्राम ज्योति ये था क्या, अर्बन एरियाज में इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट्स थी, आईपीडीएस, डीएम, डीआई, दिल्ली, एमएसपी का एक एक्रोनिम बनाया था, नीड ऑफ एमएसपी का सीख लोगे मींस में। एंड प्लस देयर हैज बीन अलोंग विद दिस सौभाग्य स्कीम देयर हैज बीन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एलईडी विच सेव्ड 50,000 करोड़ मनी, लिख लो प्लस एलईडी डिस्ट्रीब्यूशन सेव्ड 50,000 करोड़ इन बिल्स। पहले क्या बीपीएल तो है ही फ्री और बाकी सबको अपफ्रंट कॉस्ट देना है, बस बीपीएल इज फ्री ओनली। फिफ्टी के करोड़ एलईडी ने पुअर सिटीजन्स की सेविंग है, ये दिस इज द एग्जैक्ट वर्ड दे हैव यूज्ड। You also have to, you know, be pro-poor, pro-rural and all these things. Let me cram the exact thing. Oh no, not only poor, middle class also. This has resulted into a saving of approximately 50,000 crore per year in electricity bills of poor and middle class families. Theek hai. Next we have is the universal health care. So under this universal health care, ek to ho gaya Ayushman Bharat. Do scheme hai iske under, kaun kaun se hai? Ye discuss kiya hai. हेल्थ प्रोटेक्शन, जन आरोग्य एंड हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स नेशनल पॉलिसी के थ्रू सेटअप कर रहे थे, इट्स नॉट अ न्यू पार्ट ऑफ द आयुष्मान भारत, देवर फॉर द फर्स्ट टाइम देवर एस्टेब्लिश अंडर द नेशनल हेल्थ पॉलिसी, ये आरोग्य वाले में। सो दिस हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स दे विल बी इन द रूपीएचसीज की तरह होगा, आई थिंक ये डिस्कस किया था शायद कभी, है ना, और ये वाला सेकेंडरी एंड टर्शरी लेवल पे इंश्योरेंस बेस्ड होगा, सो पीपीपी ड्रिवन है, then stewardship approach chalega and all these things, strategic purchasing and all that we discuss, right? Theek hai. Next we have is the Jan Aushadhi Kendra is there. So branded hoti hai isme medicines ya generic medicine? Obviously government cannot give any branded medicines here, so generic medicines are being sold. And then we have is the AIIMS. So kitne AIIMS hai India mein at present? 21 hai, 14 inhone set up kiya hai, now they realize ki ek Haryana mein bhi chahiye, so now the 22nd is in the हरियाणा। एंड फाइनली वी हैव इज द न्यू फॉर द पुअर एंड बैकवर्ड क्लासेस एंड द एचडीआई ऑफ इंडिया वाज इज रियली लेस, इज ऑफ डूइंग बिजनेस तो हो गया, वो तो गुड गवर्नेंस का कंपोनेंट है, ये बताया होगा, गुड गवर्नेंस, इफेक्टिव गवर्नेंस, पीपीपीपी मॉडल वाला, सो इज ऑफ डूइंग बिजनेस इज फोकसिंग ओनली ऑन द गुड गवर्नेंस वाला पर्सपेक्टिव, बट फॉर द इफेक्टिव गवर्नेंस यू हैव टू फोकस अपॉन एचडीआई, ह्यूमन डेवलपमेंट। सो इंडिविजुअल का डेवलपमेंट तो नहीं हो रहा, बट बिजनेस का डेवलपमेंट हो रहा है। So you have to give some targeted approach to uplift these particular people, and that is why they came up with this aspirational district. Handholding approach, mentorship approach needs to be given by the central government. So earlier we had special category status, khatam. Then we have this BRGF, wo bhi khatam. So center has stopped giving the funds, but started giving the mentorship through the Niti Aayog, MHA, etc. and all. And we have 115 aspirational districts is there, and this. Well, what are the, and on what basis they are providing this mentorship? क्या क्या क्राइटेरिया है उसका?
एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, फाइनेंशियल इंक्लूजन, हेल्थ, फाइव आई नो, नेम देम. इंफ्रास्ट्रक्चर, एग्रीकल्चर एंड फाइनेंशियल इंक्लूजन वी हैव. सो दीज आर, कोई भी क्वेश्चन आएगा, दीज आर द, और वो 10 डायमेंशन वाला जो आएगा, विच इज लास्ट स्लाइड है, जो वेरी रिलेवेंट फ्रॉम एस ए परस्पेक्टिव. न्यू इंडिया 2022 क्या डायमेंशन होंगे, वही 10 डायमेंशन हो जाएंगे. और इफ इफ यू आर लैकिंग विद एनी डायमेंशन, दीज आर वेरी गुड डायमेंशन द लास्ट दैट वी विल डिस्कस. एनी वेज, एंड सपोज इन इंटरव्यू दे आस्क हाउ टू इंक्रीज योर डिस्ट्रिक्ट, या फिर आपके स्टेट की प्रॉब्लम क्या है, सेम ही प्रॉब्लम रहती है, बस याद नहीं आती हैं, बाकी सब ठीक है. सो योर आंसर शुड बी हॉलिस्टिक ऑल्सो. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आई थिंक इंफ्रास्ट्रक्चर में जब डिस्कस करते हैं, तुम लोगों के साथ डिस्कस किया था, वेन एवर वी टॉक अबाउट इंफ्रास्ट्रक्चर वी यूजली थिंक अबाउट द फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर. फर्स्ट तो वी फॉरगेट अबाउट द सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, एंड वेन वी डिस्कस अबाउट दिस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम, वी फॉरगेट अबाउट द इंक्लूसिव नेचर ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर. सो रूरल वर्सेज अर्बन भूल जाते हैं, सिर्फ अर्बन अर्बन पे फोकस कर लेते हैं. सो इफ यू हैव टू फेच दिस एक्स्ट्रा 1.5 मार्क्स इन मेन्स और 5 to 10 मार्क्स इन इंटरव्यू, यू आर आंसर शुड बी हॉलिस्टिक इन नेचर. सो वो उसके लिए होगा. एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में टारगेटेड डेवलपमेंट ऑफ फ्यू डिस्ट्रिक्ट ऑफ 115 डिस्ट्रिक्ट इज द एस्पिरेशनल. नेक्स्ट वी हैव इज द फार्मर्स प्रोग्रेस. सो विद इन द फार्मर प्रोग्रेस देर आर सम एग्जिस्टिंग स्कीम्स, रिफॉर्म्स विच हैड ऑलरेडी बीन इनिशिएटेड, लाइक द एमएसपी इज 1.5 टाइम्स और 50% एक्स्ट्रा फॉर द 22 क्रॉप्स. एंड देन पीएम आशा स्कीम डिस्कस किया था, क्या क्या है उसकी कंपोनेंट और किस किस के लिए एप्लीकेबल है, कौन कौन से कमोडिटीज हैं इसमें, ऑयल सीड्स, खोपरा है, कितनी स्कीम है पीएम आशा, इज अमलगेमेशन ऑफ 3 स्कीम्स, कौन कौन सा, प्राइस डेफिशिएंसी, पेमेंट सिस्टम और प्रोक्योरमेंट सिस्टम, जस्ट लाइक द भावंतर सिस्टम ऑफ मध्य प्रदेश वी हैव इज. So, उसका जो प्रोक्योरमेंट का टारगेट है वो कितना है, 50, 60, 70 या 80 मिलियन टन, जिसको पता है वो मत बताना. व्हाट इज द टारगेट ऑफ पब्लिक प्रोक्योरमेंट या भावांतर सिस्टम और दिस प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम, 50 मिलियन मैट्रिक टन, 60 मिलियन मैट्रिक टन, 70 या 80? पायलट, अरे वो तो पीएम आशा वाला पायलट है, मैं इन जनरिक पूछ रहा हूँ कि मध्य प्रदेश में कितना टारगेट है. 70, बेटा जब प्राइस डेफिशिएंसी, अच्छा ये जो पेमेंट बैंक है उसमें जो पीएसएल का टारगेट है वो कितना है, 18% या 40% या 50 या 60? 75%, वेरी गुड. कितना लोन देता है पेमेंट बैंक, तो टारगेट कैसे रखोगे. और ये प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम क्या करता है कि जैसे ही ट्रांसफर डिफरेंस आएगा डीबीटी दे देगा, तो प्रोक्योर कहां हो रहा है, तो टारगेट ही नहीं होगा. वो यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था पेमेंट बैंक का, एक क्रेडिट कार्ड इश्यू कर सकता है या नहीं कर सकता है. एक तो हो गया प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट, सेकंड हो गया मार्केट एश्योरेंस. क्या है ये मार्केट एश्योरेंस, अरे रुक, तीन मॉडल पीएम आशा पढ़ाया हुआ है, अब ये नहीं चलेगा कि नहीं पढ़ा बोलो, ये नीचे देखने से थोड़ी नहीं पूछूंगा मैं, फैकल्टी भी उतना ही धुरता है, बिल्कुल पूछ लेगा. बोलो, बोल नीतीश. हाँ, मार्केट एश्योरेंस स्कीम अंडर पीएम आशा और 3 स्कीम्स बीइंग रिकमेंडेड बाय नीति आयोग, पढ़ लिया अगर थोड़ा, दूसरी बार पढ़ाया तूने, पिछली बार भी सेम नीति आयोग पढ़ाया था, उसके बाद पीएम आशा बनी तो इस बार पढ़ाया. ये कॉन्फिडेंटली आंखों में आंखें डाल के झूठ मत बोल, नहीं आता तो डायरेक्टली से सर आई डोंट नो. अरे डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट बाय द स्टेट्स, डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट बाय द स्टेट्स इज द मार्केट एश्योरेंस, जिसमें अगर लॉस होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट कंपनसेट करेगा, प्रॉफिट होगा तो स्टेट्स अपने पास रखेंगे, इज द मार्केट एश्योरेंस. सबसे पहला मॉडल ही तो यही है, मार्केट एश्योरेंस, देन सेकंड इज द प्राइस डेफिशिएंसी, और थर्ड इज प्राइवेट सेक्टर को दे दो, तो प्राइवेटाइजेशन वाज देयर एंड ऑल. सो दीज आर द 3 कंपोनेंट्स ऑफ द पीएम आशा स्कीम. लास्ट में की ग्रास्पिंग टर्म्स करके दिया था, बॉक्स बॉक्स बना के एकदम इज्जत दी थी थोड़ा सा, नहीं राइट ने पूरा पेज में आ रहा था, राइट तो हो ही नहीं सकता हूं, आई नो पूरे पेज में,
there was no right side. It was covering the whole page. I know. अरे नहीं, no no no. I know. If this is the full A4 sheet, तो यहाँ पे था वो पूरा. इसमें right कहाँ है? अच्छा, इसमें भी right. अरे यार, ठीक है. हो गया प्रोसेस एंड देन अदर इनिशिएटिव्स रिफॉर्म्स टेकन बाय द गवर्नमेंट सॉइल हेल्थ कार्ड. दिस आई आल्सो लाइक अबाउट द गवर्नमेंट कि पहले टारगेट दिए फिर फेल हुआ तो टारगेट देना बंद. फर्स्ट दे गेव अ टारगेट 14 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड इशू करेंगे. पहली साल टारगेट दिया, दूसरे साल से बंद कर दिया. तो अब नोबडी कैन आस्क कि 14 करोड़ को दिया या नहीं दिया. गुड क्वालिटी सीड्स आर देयर, इरिगेशन स्कीम्स इज देयर, नीम कोटेड यूरिया इज देयर, इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम हैज बीन डबल एटसेट्रा एंड ऑल. And then this new scheme of the Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi is there. PM Kisan is there. This is basically an assured direct supplementary income for the farmers. 6,000 rupees per annum. 6,000 per farmer hai kya? Per, yeah, per family hai. Per farmer hai. Anybody with me saying per farmer? So majority wins, obviously. So it is per family household based approach we have is. And then we have 3 installment mein jana hai for 4 months ke baad wale mein and on. So we have, it is a direct benefit support of the 6,000 rupees. It is going to benefit some 12 crores small and marginal farmers. Small farmers is 1 to 2 hectares. Marginal is लेस देन 1 हेक्टेयर. डायरेक्टली डीबीटी से पैसा जाएगा. फर्स्ट इंस्टॉलमेंट इसी साल से स्टार्ट है. दिस इज द रीजन 20,000 एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा और फिस्कल डेफिसिट का टारगेट ब्रीच होगा, इसलिए 3.4% इज द न्यू द रिवाइज्ड टारगेट वी हैव इज. एंड टोटल आउटले वी हैव इज द 75,000 करोड. हाँ, पुराना बजट एस्टिमेट तो बना दिया था पहले ही. जब 2nd of February और 1st of February 2018 में आया था तो इस साल का टारगेट बनाया पूरा 3.3%. अब आपने 2nd of February 2019 जो प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर है उसमें आपने एक्सपेंडिचर 20,000 से बढ़ा दिया, तो इसके रिवाइज में दिखेगा वो. ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ न्यू एडिशन इन द रिवाइज एस्टिमेट्स ऑफ फाइनेंशियल ईयर 2018-19. यही तो लिखा होगा ये तो. अरे एग्जैक्ट नहीं दे रहा ना यार, भावनाओं में बह जाता है तू. अगर अगर एग्जैक्ट में चलेगा तो रिवाइज एस्टिमेट क्यों चाहिए हमें? फिर तो बजट एस्टिमेट सेम अप्लाई करो, काम खत्म करो. तो रियल टाइम में चेंज होगा ना. ये 20,000 करोड़ एक्चुअली डज नॉट मीन 20, इट कैन बी 25 ऑल्सो, इट कैन बी 15 ऑल्सो, इट कैन बी 10 ऑल्सो. डिपेंड, देखेंगे कहां जीत रहे हैं कहां हार रहे हैं, हिसाब से आ जाएगा. एनीवेज ये तो हो गया. नेक्स्ट वी हैव इज अ वेरी कॉमन वेरी गुड स्लाइड विच इज कंपेयरिंग दिस पीएम किसान स्कीम विद दिस ऋतु बंधु ऑफ तेलंगाना एंड देन वी हैव दिस कालिया स्कीम ऑफ द उड़ीसा. तो फुल फॉर्म बताओ कालिया का सबसे पहले. कृषक है, कृषक. हाँ, ऑब्वियसली कृषक इन फार्मर के लिए है ना. बच्चा नादान है, माफ कर दे इसको, सॉरी बोलो इसको. सही थी यार तो. एनीवे समझे समझे यार, चलो. सो वी हैव ऑब्जेक्टिव ऑफ द पीएम किसान द न्यू सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम इज इट इज ओनली गोइंग टू सप्लीमेंट द एग्जिस्टिंग लोन वेवर. द होल पर्पस ऑफ ऑल दिस स्कीम इज टू अबॉलिश दिस एडहॉक अप्रोच ऑफ गिविंग द लोन वेवर. इसको हटाओ एंड वी नीड अ परमानेंट सोल्यूशन फॉर दिस distressed agriculture ka problem, how to resolve it. So for the short term basis, central government came up with this assured supplemental income to the most of the input which is being required. Seeds ke liye kuch paisa chahiye, fertilizer ke liye paisa chahiye, etc. So this is the central government ka objective. This Ritu Bandhu scheme is the investment support scheme to support the livelihood of the farmers we have is. This is why it is also for the farmer perspective. But this is only focusing upon the फार्मर. इट मीन जिसके पास लैंड है. एंड देन वी हैव जो टीनेंट है और जो डिपेंडेंट है, वे जिस पे आता है उसको तो आपने कवर ही नहीं किया. प्लस अदर वी हैव फिशरीज एटसेट्रा एंड ऑल. सो इट मीन्स यू आर ओनली टारगेटिंग वन कंपोनेंट ऑफ द एग्रीकल्चर सेक्टर, दैट्स इट.
Then we have this Odisha Wala Kalya scheme is the most holistic for all the rural activities, including this small scale sharecroppers, fishing, animal herding, etc. So this is the best scheme as the alternative to the loan waiver scheme we have. Because the negative of the loan waiver is same. Aap loan waiver usi ka loan maaf karoge jiske paas land hai. Uske alawa we have 40%, I think we discussed debt to income ratio of marginal is 1.42. They are in continuous debt. But these are also the landless laborers is there. So land bhi nahi hai aur debt to income ratio is also very less or viable nahi hai shops and this land and all. Next is the amount. Current government is giving 6,000 rupees and in 3 installments. And then this Ritu Bandhu is giving 8,000 rupees per farmer. Now the government said, Telangana said ki 10,000 karenge in 2 installments we have this. And then finally the Kalya scheme we have is the 25,000 rupees for the cultivators and 12,500 rupees for the landless households we have this. This is a household based approach we have this. 2 installments mein jata hai and all. Then we have the beneficiaries, intended beneficiaries we have is. So here the hand, land loaning farmers, families of less than 2 hectares, 5 acre. Yahan pe kuch cap nahi hai. Ye same ho gaya PM Fasal Bima Yojana ka negative. Fasal Bima mein kya hai? 2% for Kharif and 1.5% for Rabi, for all the farmers. So if you have 50 hectares, still aapko subsidized insurance pay karna pad raha hai. I have 1 hectare, still mere ko subsidize. It means this is the example of bounties for the well off. There should be a cap. Niti Aayog recommended 5 hectare ka cap laga do uspe. So that government should not waste its subsidy for the relatively well off farmers. So land holding farmers irrespective of the size of the land. And then here also we have a cap of the 2 hectare, that is the 5 acre. Then we have no current clarification of the tenant farmers. Hoga nahi hoga, we don't know. Because this is just the new initiative being taken by the government. Uske paas jab scheme banega, usme details likha hoga. Just like I think ek ke liye discuss kiya tha, PM Matru Vandana Yojana. Ek ke liye kiya tha, PM Matru Vandana Yojana. Shayad discuss kiya tha kya kabhi? Kitne child ke liye aaya wo? Ek. Pehle aaya tha to 2 bola tha. Jab scheme ki details aaye to sirf ek child ke liye tha. Next, it is also for the tenant farmers and all. And then we have, it is also for the tenant farmers. Ye second wala aur third wala we have is. And then we have 12 crore farmer families and including the cultivation only we have is. It is also the cultivation only and all we have is 58 lakh farmers is being benefited. And this one is also for the landless households. We have a special focus to the SCST. Also it includes the other activities like goat rearing, mushroom, etc. and all. I think so this is the 21st century. And then I think so you guys know how to take a picture, right? ये tenant farmer वाला गलत है, because वो तो household वाला है ना, sorry cultivators वाला है बस, इसके लिए बस। या mail करा देंगे, वो हर कोई WhatsApp group में हैं क्या? Yes no, कुछ बच्चे तो नहीं आ रहे। I have one good bad news, कि तुम आने वाले बच्चों को एक separate point of वो मिलेगा। Reference, a lot of complaints which I am getting for this thing. And also we have, Aditi will not be with us for maybe 1 month or 1.5 months. She is in hospital with some major problems of back, disc and all these things. So she will not be with us. So a separate, aine ke jitne bhi bache, unko a separate point of contact milega, a separate phone number hoga, problems jo bhi aayenge uske liye, and then for the email ID also we have. So this might cause some delay. Just numbers to shayad aapne de diye the, right? Yes no? Yes sir. Ab isme bhi tere ko flash chahiye. वो एक्चुअली ऐसा हो गया, इस एज में ऐसा हो जाता है. एक ट्विटर में आया था ना, एक किसी की मदर ने अपने, आई थिंक ऑस्ट्रेलियन बैट्समैन था या न्यूजीलैंड बैट्समैन था या किसी का, उसको विश किया था गुड लक फॉर योर मैच. वो मैच तो ऑलरेडी हो गया था. ऐसा हमारी एज में ऐसा हो जाता है. ओल्ड एज प्रॉब्लम बेटा. उसे SMS आता है या व्हाट्सएप आता है? वो एयरटेल खराब है, मैं बता रहा हूँ. कौन सा कनेक्शन है? अभी भी चल रहा है आइडिया? हाँ मतलब इसीलिए पूछा मैंने, अभी भी चल रहा है क्या? उसको MNP कराओ. एनीवेज इसकी वो व्हाट्सएप करा देंगे यार. नेक्स्ट वी हैव इज विद रिस्पेक्ट टू द एनिमल हस्बेंड्री एंड द फिशरीज सेक्टर इज एंड दिस उड़ीसा कालिया का फुल फॉर्म लिखो एक तो. कृषक असिस्टेंस फॉर
लाइवलीहुड एंड इनकम ऑगमेंटेशन स्कीम, कृषक असिस्टेंस फॉर लाइवलीहुड एंड इनकम ऑगमेंटेशन स्कीम. कोई कुछ पूछ रहा था, बोलो भाई. व्हाट पीएम किसान? नहीं, कैसे करेगा वो? तो राइट टू बंधु इज गिविंग मच मोर ना, और यहां वाला तो इज गिविंग रियली लेस. वो कल का इंडियन एक्सप्रेस पढ़ा था क्या किसी ने? फर्स्ट पेज पढ़ लेना, एक अच्छा आर्टिकल. फैक्ट्स आई वाज नॉट इंटरेस्टेड टू कवर, बट व्हाट दे सेड इज कि इफ यू हैव 1 हेक्टेयर ऑफ द लैंड, सो सीड का कॉस्ट भी नहीं होने वाला है 500 रुपए से, बाकी तो आप सारा इनपुट दे रहे हो, सो डेट तो रहेगा ही ना आपका. इट कैन नॉट बी अबॉलिश्ड बाय जस्ट प्रोवाइडिंग अ डोल ऑफ 500 वर्क. इट जस्ट फॉर द पॉलिटिकल रीजन यू आर सेइंग 6,000 रुपीज एंड ऑल, बट आपके 2 हेक्टेयर लैंड है तो कुछ भी नहीं हो सकता. 1 हेक्टेयर का सीड का प्राइस नहीं निकलने वाला इससे. और अगर फर्टिलाइजर में ऐड करोगे तो बस यूरिया यूरिया निकलेगा, उसमें भी बिकॉज गवर्नमेंट की सब्सिडी है और जिससे वो आपको 250 रुपीज का पड़ता. अगर आप बाकी उसमें ऐड करोगे, पी एन के ऐड करोगे, सो दिट विल कॉस्ट यू सम 3,000 bucks पर मंथ, उससे नहीं होने वाला. एनीवेज बट ठीक है, इलेक्शन जिताएगा ना मोदी साहब को, बहुत है, देश का भला हो रहा है, इट्स गुड. विकास हो रहा है नहीं हो रहा है? डू यू गाइस थिंक विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है? हो रहा है, सब बढ़िया है. Everybody became so complacent. सब अच्छा, चलने दो सर बस. पढ़ो एनिमल हस्बेंड्री एंड फिशरीज. हाँ, दिस अभी एक नया आयोग. डू यू थिंक दैट नीति आयोग इज वर्किंग वेल? ये ऐसे है, मैं क्या करूँ इसको. हाँ, ये एक्चुअली इंटरव्यू में आदत होगी ना, सिस्टमेटिकली आई एम लाइक दिस फ्रॉम लास्ट 5 days व्हेन वी आर टेकिंग दिस मॉक. टच किया एंड देन यू नो आस्क द स्टूडेंट टू बिकम द एक्चुअल स्टूडेंट विच दे आर. या तो शुगर कोटेड एकदम ऐसे पॉलिश्ड बैठे रहते हो. वी नीड टू शो द यू नो टू सी द एक्चुअल इमेज ऑफ द पर्सनैलिटी ऑफ द कैंडिडेट. उसमें थोड़ा उसको भड़काना पड़ता है. वही कर रहा हूँ मैं. एग्जैक्टली दैट इज व्हाट आई एम डूइंग. एनीवेज दिस विद रिस्पेक्ट टू द एनिमल हस्बेंड्री एंड द फिशरीज इज, इसीलिए बजट को पॉलिटिकल टूल कहते हैं. राष्ट्रीय गोकुल मिशन इज देयर, सो वो इंक्रीज किया. किसान क्रेडिट कार्ड हैज बीन एक्सटेंडेड. इसको कार्ड दो, लास्ट पॉइंट लिखा है यही. दिस किसान क्रेडिट कार्ड इज, यू आर गेटिंग सम 3 lakh rupees एंड द एंड यूज इज अ मेजर प्रॉब्लम. अब आपने 3 lakh तो विड्रॉ कर लिया, अब उसको यूज कहाँ करते हो? अब स्मॉल माइक्रो मनी लेंडर बन जाते हो, किसी और को लोन दे देते हो 36% इंटरेस्ट रेट पे, बिकॉज एंड यूज तो मेंशन नहीं है इसमें. सो आपको कुछ तो इंसेंटिवाइज करना पड़ेगा कि उसको अच्छे से यूज करो. तो दे सेड अगर फिशरीज और एनिमल हस्बेंड्री में यूज कर रहे हो तो 2% का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट सबवेंशन मिल जाएगा आपको. 3% तो वैसे मिलता है. इट मींस द गवर्नमेंट कैन हैव द डेटा ऑफ एंड यूज ऑफ दिस पर्टिकुलर मनी. समझ में आ रहा है? पीएसएल का नेगेटिव यही है प्राइवेट सेक्टर लैंडिंग में. आपको बैंक पैसा देता है बट आप उसको पर्सनल कंजम्पशन में यूज कर रहे हो या एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज में, वी डोंट नो. सो इफ यू आर यूजिंग फॉर फिशरीज एंड द एनिमल हस्बेंड्री, यू विल गेट एक्स्ट्रा 2% under this particular new initiative. नहीं, existing 3% है बेटा, extra 2% मिल रहा है बस. हाँ, total 5 हुआ. सही है, ये वैसा ही है. अगले वाला जो है ना, ये you know the most powerful creature right now on this mother earth is cow. And the irony is, poor cow has no idea about it. अभी भी plastic खा रही है नहीं. उसको समझाओ भाई. इसके लिए पहले नीति आयोग इज फॉर ह्यूमन बीइंग्स, दिस हैज बीन डन समथिंग. नाउ वी हैव अ राष्ट्रीय कामधेनु आयोग फॉर द अपलिफ्टमेंट अपस्किल द सस्टेनेबल जेनेटिक अपग्रेडेशन ऑफ द काउ रिसोर्सेज टू एनहांस द प्रोडक्शन एंड द प्रोडक्टिविटी ऑफ द काउ, इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन ऑफ द लॉज एंड द वेलफेयर स्कीम्स फॉर द काउ. आधार लाओ उसको, उसको भी फिर इंश्योरेंस प्रोवाइड कराना चाहिए. एक्चुअली सब होना चाहिए, पेंशन होना चाहिए. एग्जैक्टली पेंशन नहीं, ओल्ड एज में प्रोडक्टिविटी नहीं होता, फिर आप वे खराब करोगे ना उसको. पेंशन होना चाहिए, आप रखोगे अगर उसको तो पेंशन मिलेगा. कहां से? यूपी से है ना तू?
Why there are a lot of cow vigilantism cases are coming up in Alwar and Jaipur? अरे न्यूज़ पूरे हाईवे पे आ रहे हैं, यहाँ से आठ में जाएगा ना तो बड़ा धीरे ड्राइविंग होगी आजकल, पहले तेज चलते थे, अब आप मार तो सकते नहीं हो गाय को तो छोड़ देते हो, और फिर वो उसको भी नेशनल हाईवे से ही ट्रैवल करना, क्यों है ये? आइडियल में खाली हो गया बहुत, अरे नहीं नहीं ऐसा नहीं है भाई, अरे प्लेइंग पत्ते इज अ प्रोडक्टिव वर्क, माइंड यूज हो रहा है, फर्टाइल बन रहा है, ये खाली टाइम है. And next we have is this, all the farmers affected by, this is again a new thing, that if the farmers are affected by the severe natural calamities, where the assistance is being provided by the National Disaster Relief Fund, तो उनके लिए एक extra 2% मिलेगा, plus 3% तो normal चल ही रहा है. And then pre में question कहाँ से आएगा? National Disaster Management Act, National Disaster Management Authority. Mains में question कहाँ से आएगा? कि whether this disaster management needs to be decentralized, state level पे resolution होना चाहिए क्या, coastal erosion जो हो रहा है उसको कैसे abolish करोगे, कैसे decrease करोगे, etc. and all. और 14 Finance Commission की recommendations related to this. So these are the questions which you can expect in pre as well as in mains. Interview में सीधा पूछ लेगा कि disaster से related क्या क्या, क्या what is mentioned in this particular thing, in the budget or the interim budget we have. Next is the reforms initiated with respect to the labor and the workers' dignity. So the EPFO membership has increased by 2 crores in last 2 years. Means what? Means formalization. So EPFO membership has increased by 2 crore in 2 years. Likha nahi hai, likhna hai. Which leads to, which indicates more formalization of the economy. And then we have some facts, not at all relevant for pre or mains perspective. Ye isme zarurat nahi hai. Reforms which are already initiated. The envisaged reform or the new reform that we have is Man Dhan Yojana or the Pradhan Mantri Shram Yogi Man Dhan Yojana. Abhi India mein yahan north wale part mein to theek hai, jab Kerala mein class leta hun to difficulty ho jati. They understand to explain this Man Dhan, to pehle usko Man Dhan samjhana padta hai, phir usko Shram samjhana padta hai, phir usko Yogi samjhana padta hai. Anyways, so it is a mega pension scheme for the unorganized sector we have. Is eligibility is and all this is a factual question directly aa sakta hai. Government contribution is equal matching and this Pradhan Mantri Shram Yogi Mandhan versus NPS aa sakta hai. NPS ke alawa earlier we had a scheme of Swavlambhan scheme was there. So Swavlambhan versus NPS mein kya hai? NPS mein exempted tax I think ye hai. EET वाला स्ट्रक्चर चलता होगा, तो EET वर्सेस ETE वर्सेस एंड ऑल, ये सब वगैरह पढ़ लेना प्री पर्सपेक्टिव में कि क्या है. NPS का तो क्वेश्चन आई थिंक आ चुका, एज पे ही खेल लिया था उन्होंने, अच्छा फैक्चुअल क्वेश्चन दिया. गूगल पे NPS बिलोंग्स टू मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, बिल्कुल एकदम कंसोल, थोड़ी मेहनत कर, बिल्कुल है, मैंने वहीं से पढ़ के पिछली बार गवर्नमेंट स्कीम्स की क्लास ली थी, हाँ है अच्छे से, आई थिंक 2 or 3, वो एक्चुअली नॉन शेयरेबल में है. आई नो कहां से आ रहे हैं बच्चे वो पता होता है, हाँ वो नॉन शेयर नहीं होता है, नहीं वो आई ट्राइड एक्चुअली, ये सिस्टम अपने आप में शेयर नहीं करता किसी के, आज ही ले ले बेटा, फेस रिकॉग्निशन है कैसे करेगा, मतलब तेरी शक्ल में तो वैसे ही इशू था, इसीलिए इंटरव्यू ने क्वेश्चन करा पूछे. ये NPS एंड ऑल वाले पढ़ लेना ठीक है. नेक्स्ट वी हैव इज Reaching out to the most deprived. So I think वो discuss किया था हमने denotified tribes. Pre में question आएगा PVTG क्या है और related. I think last year also they asked one question. कौन decide करता है and all. And this time I think they can ask a question on the denotified tribes. तो mains में expect कर सकते हो आप this year. Every year there is one question from the tribes. I think this time one open ended question they asked. This time or the last time. Two major reforms after independence for the tribals and all. Last to last year. इस साल पूछा होगा शेड्यूल ट्राइब्स या समथिंग लाइक दिस. लास्ट 3-4 साल से ट्राइब्स पे एक क्वेश्चन आ रहा है. सो दिस क्रिमिनलाइजेशन और डीक्रिमिनलाइजेशन एटसेट्रा ऑफ द क्रिमिनल ट्राइब्स एंड ऑल एंड देन दिस इदाते कमीशन रेंके कमीशन उसकी रिकमेंडेशंस एंड ऑल. प्री में आ सकता है प्रोसीजर सेटअप कैसे होता है क्या क्या रिकमेंडेशन है उसका. मीन्स में आ सकता है दिस डीनोटिफाइड वर्सेज एंड ऑल दिस. सो दिस कमिटी अंडर द नीति आयोग विल बी सेटअप टू कंप्लीट द टास्क ऑफ द आइडेंटिफाइंग द
remaining denotified nomadic and the semi-nomadic communities, not yet formally classified. And a separate welfare board has been set up under the Ministry of Social Justice. Next we have is the most relevant part, the 48% of the population having only 2% of the assets. Women development and the women-led development is there. Now we have a very good line which you need to write in the mains, because women-related or inclusive development ek usually essay ka topic hota hai. So ethics mein use kar sakte ho or fir essay mein use kar sakte ho, optional mein bhi kar sakte ho yaar. Wait. That woman, or the scheme is to ensure woman, the scheme, or the Ujjwala scheme is to ensure a woman not to shed tears for cooking food, to nourish her family. And any question comes which is related to this Ujjwala scheme or women empowerment, the present status of women in the rural areas. So this thing can be, you can write in the introduction mein dal doge aise mein ya fir way forward mein dal dena. So we have this Ujjwala scheme is the 8 crore free LPG connections is there, 6 crore has already been allocated. Then the Pradhan Mantri Mudra Yojana is there, 70% of the beneficiaries are the women. So Mudra wala, agriculture mein kitna share hai Mudra ka? 40, 50, 60, 70. Pata nahi hai to zero mat bolo. 40, 50, 60 ya 70. अरे चार ऑप्शन दिए जल्दी बताओ. 40, 50, 60 या एग्रीकल्चर सेक्टर में कितना लोन दिया है मुद्रा ने? 40, 50, 60 या 70. 60. अरे ठीक बोल रहा है वो यार बच्चा. दिस इज द स्ट्रेस टेस्टिंग. स्पेसिफिकली मेंशनड है नॉन एग्रीकल्चर लोन देना यार. क्वेश्चन भी आ चुका है प्री में स्पेसिफिक एंड दिस वॉज द ओनली रॉन्ग स्टेटमेंट ऑफ दैट क्वेश्चन. मुद्रा इज फॉर द नॉन एग्रीकल्चरल थिंग. सो दिस वी हैव इज But Mudra mein, this is collateral free loan dena hai iske cases mein. The purpose is the affordable and collateral free loan. And 70% of the beneficiaries are women. Next we have maternity leave diya 26 weeks ka. And finally we have the Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana. Financial assistance. Kitna hai? 5,000? 6 to NFSA mein hai. Usme se 5,000 yahan se aata hai. 2+2+1 conditional hai. Different phases mein milta hai. And on. One child. Good. Next we have is the youth and artificial intelligence. Youth mein likh lo self. The world is talking about public employment, private employment. And Modi sahab is talking about personal employment. Likho bhaiya. Modi likhoge tabhi marks milenge. Samajh lo isko pehle to. The present government initiatives and schemes, the more you will write, more marks you will be able to fetch. So the world is talking about public, private, and we are talking about the personal employment, job creators rather than job seekers. And India is also the facts are the, you know, most fearful things in literature. Because when you are mentioning or writing only one part of the fact, so India is the second largest hub of the startups. It is also one of the highest failure hub of the startups of the world. दूसरे वाला छोड़ दो, फर्स्ट वाला बता दो. सेकंड लार्जेस्ट, वही करना है हमें एग्जाम में. सेकंड लार्जेस्ट स्टार्टअप हब ऑफ द वर्ल्ड, कहां पे दिस लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम कहां पे सेटअप किया है? अरे इंडिया में यार, पांच छह स्टेट और बचे हैं बस. नहीं है पावई कैंसिल, बैंगलोर कैंसिल, गुजरात कैंसिल, हरियाणा में, इतना तो हरियाणा है उसमें भी स्टार्टअप बावड़ा हो गया सुरा. अब बोलो मिल्क और कर्ड हब नहीं पूछा मैंने, ये बॉक्सिंग या स्पोर्ट्स हब वो नहीं पूछा. स्टार्टअप दिमाग वाला काम है यार.
majority concentration of jats and all this Haryanvis and army is because of this reason. Sochna nahi hai na. Gujarat nahi hai, pehle mana kar diya. Telangana bhi nahi hai. Andhra bhi nahi hai. Kerala, abhi recently October ya November mein set up hua. Largest ecosystem hub in India is in Kerala. वो जो क्वेश्चन पूछता है ना ये बनाना कहाँ मिलता है उससे बहुत सिंपल है ये. फ्यू इयर्स बैक दे आस्क्ड द क्वेश्चन ग्रीन कलर का बनाना और रेड कलर बनाना इज देयर. नहीं वो आंसर आपको पता है ना क्वेश्चन की बात उससे बहुत सिंपल था ये. सो वी हैव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नेशनल प्रोग्राम ऑन द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. इस पर हम मेन्स में एक दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो आप. नहीं होगा तो यूज कर लेंगे बॉक्स जो बनाते हैं साइड में. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या तो एथिकल इशू केस स्टडी में पूछ सकता है वो एथिक्स में, या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन द बैंकिंग सिस्टम इन द गवर्नेंस सिस्टम एंड ऑल वी आर गोइंग टू यूज. वी कैन यूज इट. हैंड आउट दे दिया मेंस के टाइम पे ही पढ़ाऊंगा, आप नहीं पढ़ाएंगे बस को पढ़ लेना यार एक बार. देन वी हैव दिस नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल प्लस गवर्नमेंट इज फोकसिंग अपॉन सम 9 प्रायोरिटी एरियाज. नाम तो नहीं दिया उसने सो आई डोंट नो दैट 9 प्रायोरिटी एरियाज. The government is focusing upon 9 priority areas in the artificial intelligence. Jab naam aayenge tab dekh lenge. Next, with respect to empowering the MSMEs and the traders, the reforms already initiated, kuch factual we have is the SME procurement, GEM, kuch padhaya tha kya kabhi? Government e-procurement portal, I think SC ST wale mein padhaya tha, sub-category 4% wahan se karna hai and all. Kahin to padhaya tha. MSME sambandh, padhaya tha ya nahi? Yes, padhaya shayad. Side mein chota sa diya tha. Diya tha, MSME sambandh, I think so. So they have increased this target to the 25%, I think so. Yes. SME procurement by the government enterprises has been increased to the 25%. And now a new target is the 3% out of this should be from the women-owned SMEs. And the government e-marketplace is the marketplace. GEM ka purpose kya? Public procurement. And it is applicable to all the CPSEs, ya kuch kuch CPSEs, all the department. Now it has been to the all the CPSEs we have is they have to procure through the government e-market GEM portal we have. So minimum isme limit hai kya? एक पेन भी लिमिट है क्या? एक पेन भी परचेस करना है अगर डिपार्टमेंट को तो इसी से करेगा. अरे बेटा कितना मिनिमम ट्रांजैक्शन वैल्यू है ये पूछ रहा हूं. मुझे कितने का अगर हम द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट कितने का मिनिमम टेंडर है जिसको मैं जीएम से करूंगा बाकी तो शॉप से ले आएंगे. 20 करोड़ वैल्यू नहीं है तुम्हारे को पैसे की. 20 करोड़ लाख होगा ऐसे. I think 10 lakh rupees. एक बार चेक करना. माई जब मैं तब जब तक था तब तक तो 10 lakh rupees था. 16 तक 10 lakh था. अब नहीं पता एक बार देख लेना कितना है. एक बार अभी देख के बताना ना. Next we have is infrastructure. So strengthening the backbone infrastructure is must for the nation's development to ensure the quality of life of the citizens. So we have number of operational airports. It has crossed 100. एक न्यू एयरपोर्ट ओपन किया है सिक्किम में. 100 पाक्योंग आई थिंक सो. पाक्योंग वट एवर इट इज. पाक्योंग इज देयर. ज्योग्राफी में प्री पर्सपेक्टिव में इसके आसपास का पढ़ लेना पूरा सिक्किम पढ़ लेना एंड ऑल. वेरियस पासेज आर देयर इन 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 द सिक्किम वी हैव इज. कोई ओपन किया था वेरी रिसेंटली आई थिंक 2 to 3 years बैक. इंडिया चाइना रिलेशनशिप इंप्रूव करने के लिए शायद नाथुला या कुछ एक न्यू पास किया था उसको देख लेना. So this is finished. Next we have is railways. So railways mein this Vande Bharat Express indigenously built train. So this has been indigenously has been launched for providing the 3S services. Ye cram kar lena means ke liye. Speed, service and the safety. So which type of railways, which type of trains we require is the 3S. Ye 3S ka micro diagram bana lena. S, S and S we have is the safety, service and the speed we have is the requirement is. It is also the safest year in the history we have is. And then all the unmanned level crossings on the broad gauge network has been eliminated. Not by the infrastructure. Usko man kar diya bas. It is not mentioned ki unmanned and manned. Nahin. Unmanned ko eliminate kiya. Because man बिठा दिए वहां पे. गुड one. रेलवे पढ़ाया गया यहाँ पे. ऑपरेटिंग रेशियो कितना है रेलवे का? इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा
नहीं, 100% उसको अनमैंड और मैन ब्रॉडकास्ट से नहीं हटाया। अरे भारत सेतु भारतम प्रोजेक्ट था, प्रोजेक्ट था और है में फर्क है ना बेटा। उसमें अनबैंड एलिमिनेशन पर वाला टारगेट था, टारगेट ही वही था। उसमें ये नहीं लिखा था कि इंफ्रास्ट्रक्चर लेड होना चाहिए या मैन लेड होना चाहिए। मेजॉरिटी ऑफ द प्लेसेस दे हैव डन इट, बट व्हेन यू हैव टू अचीव द टारगेट तो फिर वो तो फिर कटिंग द कॉर्नर्स करते हो। तो आपने अनमैन हटा दिया है, दैट इज एक्सेप्टेबल। बट अनमैन हैज बीन अबॉलिश नॉट बाय सेटिंग अप ऑफ द अंडरपास और द ओवरपास, जहां नहीं हुआ वहां मैंड कर दिया। एनीवेज ऑपरेटिंग रेशियो कम हो रहा है, 2-3 साल से कम हो रहा है बस, 5 साल का कोई ट्रेंड नहीं है अभी है। एंड इन सम ऑफ दिस क्वार्टर्स और मंथ्स इट इज एज हाई एज 112% और समथिंग। क्या रीजन है ये वेरी हाई ऑपरेटिंग रेशियो के? पढ़ा है क्या कभी यहाँ? एक कॉन्फिडेंस से स्टार्ट होते हुए एम्बिगियस आंसर, सर्दियों में गाड़ी लेट हो जाती है तो नुकसान होता होगा। अरे बेटा पैसेंजर नहीं, नहीं। जीपीएस सिस्टम इज जीपीएस सिस्टम बेटा, वो फिक्स ट्रैक पे चलता है उसको जीपीएस नहीं चाहिए वो थोड़ी दाएं मुड़ गया अरे यार, अरे आई गॉट इट। हाउ कैन नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ जीपीएस सिस्टम कैन बी द रीजन ऑफ हाई ऑपरेटिंग रेशियो? फिक्स 5th, 10th point, 11th point, 12th point बोलोगे तो समझ में आता है। फर्स्ट पॉइंट कैसे होगा ये? और बेटर वर्ड यूज करो, क्रॉस सब्सिडाइजेशन, कि पैसेंजर की सब्सिडी है और फ्रेट में लार्जेस्ट आप फेयर चार्ज कर रहे हो, तो फ्रेट इज शिफ्टिंग फ्रॉम रेलवे टू द रोड सेक्टर। पैसेंजर वाला ऑलरेडी लॉस में है 35,000 करोड़, फ्रेट से पैसा आता है आपको 45,000 करोड़ सरप्लस, वहां पे फ्रेट ही डिक्रीज हो रहा है। तो दिस इज द फर्स्ट रीजन। सेकंड, स्ट्रेटेजिक, हाँ उसको एक कॉमन टर्म बोलते हैं सोशल ऑब्लिगेशन, जिसका एक्सपेंडिचर है 35,000 करोड़। दिस इज ऑल्सो द रीजन कि प्राइवेटाइज नहीं हो रहा है रेलवेज। एक तो गवर्नमेंट नहीं करना चाह रहा, अक्रॉस द वर्ल्ड जहां भी प्राइवेटाइज होता है वहां पे सोशल ऑब्लिगेशन होता है रेलवे का, जिसको 4 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सुना है? बोलो फिर, एक्सेप्ट यू। सोशल ऑब्लिगेशन 35,000 करोड़ किस किस में डिवाइडेड है ये पढ़ो। रेलवे सेफ्टी, रेलवे तो जब से प्रिपरेशन स्टार्ट किए तब से सिलेबस में है। कभी तो गूगल कर लेते, थोड़ा मिनिस्ट्री की रिपोर्ट देख लेते हैं। एक PIB में सर्च करोगे कि रेलवे की ऑपरेटिंग रेशियो वाई इट इज हाई, उसमें मिल जाएगा सोशल ऑब्लिगेशन। क्या क्या रीजन है? एक तो ओल्ड एज एंड आर्मी वेटरन्स को रिजर्वेशन देते हैं, जो सब्सिडी देते हैं उसी के लिए गिव इट अप कैंपेन उसके लिए भी आया है, ओल्ड एज वालों के लिए। इफ यू आर ओल्ड एज बट इफ यू हैव मनी सो गिव इट अप कैंपेन करके आप मत लो उसका। जैसे LPG वाले में आया था, उसे 50 करोड़ का बेनिफिट भी हुआ है, उस 13,000 50 करोड़ के आसपास का लॉस होता है। एंड देन रिमोट एरियाज वी हैव इज कनेक्टिविटी प्लस द अनवायबल एंड द फ्रेश रूट्स दैट वी हैव इज, जो अभी वायबल नहीं है उसके लिए है। एंड एक और कुछ एसेंशियल कमोडिटीज को लेस प्राइस में रखना पड़ता है उसके लिए। सो दीज आर द 4 रीजन्स फॉर द, पढ़ाऊंगा मीन्स के टाइम पे आता है ये सब, मीन्स के टाइम पे पढ़ा दूंगा। सर्विस ऑब्लिगेशन, सोशल ऑब्लिगेशन ऑफ रेलवे, कॉस्टिंग रेलवे 35,000 करोड़ बक्स। नेक्स्ट, और क्या रीजन है ऑब्लिगेशन? लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है यार इंडिया का, वर्ल्ड का 8th largest कंपनी है एम्प्लॉयमेंट में। सो 13 करोड़ है प्लस उसकी पेंशन है, आई थिंक 40-45,000 करोड़ तो उसका पेंशन का बिल है। सो दिस इज ऑल्सो मेजर प्रॉब्लम, ऑपरेटिंग रेशियो हाई हो गई। नेक्स्ट, फिर 7th पे कमीशन और ले आए आप, अभी नहीं समझा यूटिलिटी डेथ स्पाइरल कभी समझाया? छोड़ो कुछ नहीं सुना। नेक्स्ट, वो पावर में पढ़ाऊंगा। कॉम्पिटिशन विद द अदर मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इज देयर, सो उड़ान के साथ अनुड़ान में आपने कैप लगा दिया। सो इफ यू हैव 2,500 bucks एज द फेयर ऑफ AC फर्स्ट क्लास कोच, तो आप उड़ान में जाओगे ना, यहाँ क्यों आओगे? सो मोर कॉम्पिटिशन विद द अदर मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, स्पेसिफिकली द उड़ान एंड ऑल दीज इनिशिएटिव्स ऑफ द सिविल एविएशन वी हैव, विच मोनोपोली ऑल्सो, हाँ कॉम्पिटिशन एफिशिएंसी भी कम है उसका, ठीक है, लेबर इश्यूज हैं उसमें एंड ऑल दिस, दीज आर सम ऑफ द रीजंस फॉर द वेरी हाई। कैसे कम कर रहे हैं इसके ऑपरेटिंग रेशियो को?
हाँ, एक तो डायनेमिक प्राइसिंग हो गया है, क्या रूल है उसके डायनेमिक प्राइसिंग के, नोबडी नोज़। उसके लिए अभी कमेटी बैठा है, अभी कमेटी बैठी है उसके लिए, कुछ भी चल रहा था अभी तक। ठीक है, मान लेते हैं। एक तो लैंड वगैरह के लिए सेल करोगे आप उसको, इसके थ्रू कम कर रहा है, टारगेट रखा है 92,000 करोड़। रेल डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक है, टैरिफ अभी डेवलपमेंट अथॉरिटी बना दिया ब्रॉड ओवरऑल देखने के लिए। एंड हाँ, स्टेशन को पीपीपी मोड करके और उसका प्राइसेस और रेंट वगैरह इंक्रीज कर रहे हैं ना। एंड मिशन 41K है उसका, प्लस ओपन एक्सेस भी, अगर सुना होगा कभी तो ओपन एक्सेस होता है कुछ। इफ If if your energy consumption capacity is more than 1 megawatt, you don't have to buy through the discoms. आप directly producer से ही purchase कर सकते हो। Electricity produce होता है, फिर middle में आता है discom, और फिर consumer आता है। So if your consumption is more than 1 megawatt, you can bypass this discoms and directly purchase from the consumer. So open access आके उसने कुछ 12,000 crore save किया। ये सब ये आएगा। This is what means वाला thing which I am discussing ऐसे ही। Next. और नेक्स्ट, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनाया, डबल डेकर ट्रेन्स बनाया है इसके लिए ना। ये गोल्डन जिस डायमंड क्वाड्रिलेटरल क्या है ये, व्हाट इज डायमंड क्वाड्रिलेटरल, मिशन अवतरण, हाँ सुना है, मिशन अवतरण इज देयर। एंड ये विकल्प स्कीम सुना है क्या, क्या है ये, ये कॉलेज वाला ज्ञान मत दो मुझे, गिव मी सम फैक्ट्स। चलेगी फिर फायदा क्या हुआ, अलग ट्रेन चलाओगे तो उसको फिर वो एम्प्टी जाएगी, वो एम्प्टी देर इज नो ऑप्शन ऑफ रनिंग ऑफ द अल्टरनेट ट्रेन एग्जिस्टिंग में ही। नेक्स्ट 12 आवर्स में अगर कोई ट्रेन है, एम्प्टी सीट है, तो आपको अकोमोडेट करेंगे, सो एज टू डिक्रीज दिस रिफंड वाला पैसा विच इज 3,500 करोड़ रुपीज, उसको कम करने के लिए। कोई ट्रेन व्रेन नहीं, सेपरेट ट्रेन ही चलेंगे, फिर फायदा फिर वो खाली चलेगी। अरे पीक लोड में दो ट्रेन 100% थोड़ी चल सकती होंगी। जो स्कीम क्या है, अब क्योंकि सर उसकी एक घंटे में वो एक वो पैसेंजर की जगह वो फ्रेट वाली चलती है उसमें बैठा दो, वो नई स्कीम आई है। ठीक है, हो गया, टुडे इज नॉट योर डे किड। सो ये ऑपरेटिंग रेशियो वाला हो गया, फिनिश एंड ऑल दैट वी डिस्कस। डिक्रीज करने के इनिशिएटिव्स क्या हैं, ये पढ़ लेगा तू अभी, सब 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 अभी जब हैंडआउट्स मिलेंगे तो सब पढ़ लेगा। Then we have is the tax benefit. Railway पहले पढ़ाऊंगा basic, तभी समझ में आएगा। Railway ये tax benefit में ये 5 lakh वाला क्या है, tax exempted वाला, इसमें tax pay करना है क्या आपको? नहीं, tax ही pay नहीं करना 5 lakh में। क्या था पहले, क्या clause था इसमें 5 lakh में? 2.5 lakh rupees तक कुछ नहीं था, फिर 2.5 to 5, 5%, it means 12,500 bucks was their tax liability we have. At present क्या है? और उसके ऊपर? 20%. हाँ, उसके ऊपर 20% directly. 10 से 5 कर दिया था actually. फिर 20 and then we have is the 30% and 1 crore से ऊपर में सेस नहीं था, सरचार्ज था. सरचार्ज was there. नहीं, वो अभी भी है, सरचार्ज हाई नेटवर्थी के लिए, हिंदू अंडे वाय सबको देना पड़ता है उसके लिए, 1 crore से ऊपर है तो। एंड देन वी हैव एटीसी में कुछ एग्जेम्पशन मिलता है टू इंक्रीज द सेविंग्स इन द इकोनॉमी, उसके लिए 1.5 lakh प्लस 50,000 फॉर दिस एनपीएस एटसेट्रा एंड ऑल के लिए। सो मैक्स टू मैक्स कैप इज 2 lakh प्लस 5 lakh, तो वो 7 lakhs वाला हो गया। अदरवाइज अगर कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं है तो फिर 5 lakhs इज द कैप वी हैव। इसमें टैक्स पे करके आपको रिफंड मिलेगा या फिर टैक्स पे ही नहीं करना है?
पे करना है और रिटर्न मिलेगा आपको. यू हैव टू पे दिस पर्टिकुलर टैक्स एंड देन यू विल गेट द रिफंड. उसके बाद इट इज लाइक द इनपुट टैक्स क्रेडिट जो मिलता है. इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता है ना, जैसे इंडिया में वी डोंट, एक्चुअल टर्म्स में बोलोगे तो कंसेप्ट इकोनॉमिक्स वाइज वी डोंट हैव वैट, वी हैव कस्टमाइज्ड वैट. वैट में क्या होगा कि टैक्स अथॉरिटीज विल टेल यू द फाइनल डिफरेंस एंड देन यू हैव टू पे ओनली दिस मच अमाउंट. इंडिया में क्या होता है, इसने पूरा पे किया इस पे, देन मैंने कुछ वैल्यू एड किया, मैं पूरे पे टैक्स पे करूंगा और इसके बचे हुए रिसिप्ट मैं गवर्नमेंट को दूंगा एंड गवर्नमेंट विल गिव मी द इनपुट टैक्स क्रेडिट द रिफंड क्राइटेरिया. इकोनॉमिक्स पर्सपेक्टिव में दिस इज नॉट द वैट सिस्टम हियर बिकॉज वैट इज अप्लाइड ओनली ऑन द वैल्यू एडेड नॉट ऑन द होल वन. टैक्स लाइबिलिटी मेरी वैट के इक्विवेलेंट है, माई टैक्स लाइबिलिटी इज इक्विवेलेंट टू द वैट सिस्टम, बट एक्चुअल में नहीं है. ये मोड वैट से ही ऐसे स्टार्ट हुआ था इंडिया के केसेस में. देन दिस टीडीएस थ्रेशोल्ड हैज बीन रेज टू रुपीज 40,000 फ्रॉम द 10,000 बक्स. इससे कितना प्रॉफिट होगा टैक्स पेयर्स को, सेकेंड क्लॉज जो है प्रॉफिट होगा 0 रुपीज. When you suppose you have 1 lakh rupees, आपने FD इसका ओपन किया and then the bank is giving you some 8,000 rupees का interest. Any income in your bank account is the tax liability. So आपकी total income में count होगा. For example, आपकी income है 3 lakh rupees, आपने एक FD किया 1 lakh का, उस पर interest आया 8,000. So 3,08,000 rupees is your tax liability. Now earlier the option was, if the interest accrued was less than 10,000 rupees, there was some option, I think form 15 bolte the usko. Form 15 was there. If you will fill that form and give to the bank, yes. So 10,000 se kam mein aapka wo TDS deduct nahin karta tha. Ab wo 10,000 ki jagah bas 40,000 ho gaya. That's it. Your tax liability will remain. Interest agar 5,000 aa raha hai, tab bhi 3,05,000 is your tax liability. 35,000 aa raha hai, to 3,35,000 is your tax liability. अगर 45,000 आपका इंटरेस्ट आ रहा है सो बैंक टीडीएस डिडक्ट करके ही देगा आपको. टैक्स लाइबिलिटी इज सेम, ओनली द टीडीएस हैज बीन लाइक दिस. सो नो बेनिफिट टू द इंडिविजुअल थ्रू दिस, ओनली ईज ऑफ डॉक्यूमेंटेशन हो गया है, दैट्स इट. अदरवाइज आपका टीडीएस डिडक्ट होता, फिर आप रिफंड फाइल करते, उसके बाद पैसा आता. एंड देन दिस अफोर्डेबल हाउसिंग एटसेट्रा, ये नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा अफोर्डेबल क्या होता है ये स्टैंडर्ड 40 से 50 हो गया. क्या होता है ये स्टैंडर्ड वाला डिडक्शन, मेडिकल एंड ट्रांसपोर्ट. हाँ, मेडिकल एंड ट्रांसपोर्टेशन के लिए डिडक्ट करते हैं, जो एम्प्लॉयर होता है वो डिडक्ट करता है. सो पहले 40,000 तक दे सकता था, 50,000 तक हो गया, जस्ट 10,000 इंक्रीज किया है उसमें. सिंप्लीफिकेशन ऑफ द डायरेक्ट टैक्सेस होगा, इसको एक बार पढ़ लेना, सिर्फ थियोरेटिकली तो अच्छा लगता है. मेरा रिफंड तो आई थिंक सो सम 8 महीने के बाद आया था, सो आई डोंट थिंक सो आई कैन अप्रिशिएट दिस स्लाइड. जो वो गारंटी ले रहे हैं 24 आवर्स में रिटर्न आ जाता है, आई डोंट नो कैसे आया, और वो भी आई थिंक सो दे सेंड इट थ्रू द DD बना के भेजा था, डिमांड ड्राफ्ट. अभी इसी साल का रिटर्न कह रहा GD, पता नहीं क्यों, नो बैंक, इतने तो बैंक अकाउंट है, इतना से रिटर्न फाइल किया है आज तक किसी में नहीं, बस GD भेजा, वो भी होम एड्रेस पे, परमानेंट एड्रेस. यहाँ का भी एड्रेस वेड्रेस सब यहीं का डाला था, बट ठीक आ गया, अच्छा है. नेक्स्ट वी हैव सम अदर इनिशिएटिव्स आर देयर. सो फॉर द डिफेंस सिस्टम वी हैव 3 लाख करोड़ का बजट फॉर द फर्स्ट टाइम. देन वी हैव द डिजिटल इंडिया रिवोल्यूशन. सो 1 लाख डिजिटल विलेजेस विल बी सेटअप. अब 1 लाख डिजिटल विलेजेस आए हैं, सो जैम्ड नीति आया है. कितने बैंक अकाउंट्स ओपन हो गए इसमें, कितने का टारगेट था, 34,000 करोड़ एज पर द बजट. 34 करोड़, सॉरी भावनाएं समझ यार. नेक्स्ट, अरे टारगेट कितने का था, 18 करोड़ का था, बिकॉज पर हाउस होल्ड 1 करना था, टोटल हाउस होल्ड 24 करोड़ है, 6 करोड़ के पहले से ओपन थे, टारगेट वाज 18 करोड़. ऑलमोस्ट 200% अचीवमेंट हो गया है, 34 करोड़ कर लिया. अकाउंट ही तो ओपन करने हैं, यूज थोड़ी करना, नहीं करोगे तो डिमोनेटाइजेशन ले आएंगे, फोर्सफुल यूसेज कर लोगे आप. उसको कहते हैं, वो एक इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी का कंसेप्ट आया था, सुना था, इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी क्या होता है. एक्सटर्नल कन्वर्टेबिलिटी तो पता है ना, करंट अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी एंड कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी, कन्वर्जन ऑफ डॉलर टू रुपी एंड रुपी टू डॉलर फॉर दैट स्पेसिफाइड पर्पस. करंट अकाउंट के लिए यूज कर रहे हो, मर्केंडाइज ट्रेड और सर्विसेज के लिए, तो करंट अकाउंट.
कैपिटल पार्ट बीओपी कर रहे हो तो कैपिटल अकाउंट, इंडिया में दोनों है राइट? नहीं, कैपिटल अकाउंट नहीं है, करंट अकाउंट भी है, कैपिटल में केस टू केस बेसिस करते हैं। व्हाट इज इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी? पब्लिक की मनी बैंक में डालना, मना करता है क्या कोई बैंक? नहीं, हम आज डिपॉजिट नहीं करेंगे। कभी कभी गैस ठीक लगाता लड़का है। इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी इज नहीं, एग्जैक्ट नहीं है, मैं खुश करने के लिए बोल रहा हूँ इसको। वैसे इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी इज व्हाट इज द एग्जैक्ट डिमांड ऑफ कैश इन द इकोनॉमी एंड व्हाट इज द सप्लाई ऑफ कैश इन द इकोनॉमी। इफ बोथ आर सेम सो वी विल से देयर इज इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी, अदरवाइज कैश टू जीडीपी रेशियो इंक्रीज होता है। Why? Because you know that if money is not available after 25th, तो आपको 20 को ही विड्रॉ करके रखोगे अपने घर पे, कैश टू जीडीपी बढ़ेगा, मोर यूसेज ऑफ कैश होगा। सो दिस इज इंटरनल कन्वर्टेबिलिटी इज मस्ट टू डिक्रीज द कैश टू जीडीपी रेशियो। एंड दिस 34 एंड देन मेंस के लिए एक रिलेवेंट है 50 ईयर्स ऑफ नेशनलाइजेशन। प्री के लिए फैक्ट्स ऑफ नेशनलाइजेशन कैन बी आज, अदरवाइज फॉर मेंस 50 ईयर्स ऑफ नेशनलाइजेशन, ऑब्जेक्टिव क्या थे, क्या अचीव हुआ, न्यू बैंक्स बनाने चाहिए, नीश बैंक्स होने चाहिए, प्रेजेंट बैंक कंसोलिडेशन, रिकैपिटलाइजेशन ऑफ बैंकिंग वाले भी, यू कैन एक्सपेक्ट वन और टू क्वेश्चंस इन मेंस दिस ईयर। देन वी हैव द एंटरटेनमेंट, सो उरी आया, एंड देन वी हैव एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर आया, उससे भी कम लगा तो मोदी आ गया। अब नेक्स्ट वी हैव मोदी का मूवी आ रही है एक, है ना। सो प्री में तो कुछ खास रिलेवेंट है नहीं, मेंस में भी नहीं है, बस इंटरव्यू में है कि डू यू थिंक दैट द कल्चर डिवाइड्स द सोसाइटी और इट यूनाइट्स द सोसाइटी वी हैव इज, और द क्वेश्चन कैन बी डू यू थिंक दैट दिस बायोग्राफी बेस्ड मूवी वेदर दे डिस्टॉर्ट्स द हिस्ट्री और दे आर द ट्रू रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द हिस्ट्री, हाउ टू रिजॉल्व सच प्रॉब्लम्स। अब ये मूवीज पे बैन लगा देते हैं, होना चाहिए नहीं होना चाहिए एटसेट्रा। सो ओनली फ्रॉम इंटरव्यू पर्सपेक्टिव दिस टॉपिक्स आर रिलेवेंट विच वी एक्चुअली आस्क्ड। नेक्स्ट वी हैव इज एजुकेशन वाला, and then child nutrition is there, disinvestment target northeast is there, and then the most important slide for the mains perspective, that is this 10 dimensions or 10 vision dimensions for the next decade in which India is supposed to become a $5 trillion economy in the next 5 years and $10 trillion economy in the next 8 years after this 5 years we have is yes theek hai, blue picture rosy picture de raha hai maan lo। The first we have is, इसके अंदर कुछ कुछ keywords लिखने हैं, this is only relevant from mains perspective, essay perspective etc. pre-vri में कुछ नहीं पूछने वाला। So first we have is the first dimension of this particular vision for 10 most important dimensions in 2030 is the physical as well as the social infrastructure। ये लिख लेना साइड में, दो तीन words लिखाऊंगा बस। Physical and social infrastructure, so next generation infrastructure, like what we require is the next generation infrastructure, and when we say infrastructure it means both physical as well as social। physical mein aata hai transport and other, social mein aata hai health, education, skills etc. and all, and In physical infrastructure, healthy, clean and wholesome physical infrastructure, healthy, clean and wholesome in the sense inclusive etc. physical infrastructure, and quality science oriented education system, quality and science oriented education system। next is the digital India। In digital India, we need digital infrastructure and digital economy. Digital infrastructure and digital economy reaching every sector. Reaching every sector and every corner of the country. Reaching every sector and every corner. Next we have is pollution free India. सो पोल्यूशन फ्री इंडिया में वो जो ड्राइव सीरीज आई है, कुछ नीति आयोग कुछ लेके आया, पढ़ाऊंगा जब मोबिलिटी पढ़ाऊंगा तो, ड्राइव करके एक बुकलेट आया था, मेनी बुकलेट्स केम ऑन द ड्राइव वी हैव। अरे नहीं नहीं, ब्रीत तो पढ़ा दिया बेटा, ब्रीत तो छोटा सा आया है, ड्राइव करके बहुत सारी बुक्स आई हैं, मोबिलिटी प्लान आया है उसका, पढ़ाएंगे। इन पोल्यूशन फ्री इंडिया वी हैव इज ई व्हीकल्स विद रिन्यूएबल एनर्जी,
ई व्हीकल्स विद रिन्यूएबल एनर्जी प्लस ब्रिंगिंग डाउन द इंपोर्ट डिपेंडेंस and ensuring energy security kya tha target import dependence ka 10% se kam karna tha by 2022 we have increased by 4% good next we have is this rural industrialization is there so rural industrialization make in india approach likho make in india approach at grassroots or to develop grassroots and clustered approach cluster based approach and then baki khud se likh loge india becoming a global manufacturing hub global dash hub to ek trend bata hi rakha hai focusing more towards jo jo india mein produce nahi hota manufacture nahi hota wo sab likh dena hai isme defense banana hai etc hai na automobiles we have is which we are producing next we have is the clean rivers so clean rivers with safe drinking water clean rivers with safe drinking water and efficient use of water in irrigation next six we have is the blue economy so blue economy I think we discussed blue economy right sagarmala mein likho sagarmala plus inland waterways kya kya hai char objective sagarmala ke क्या पोर्ट मॉडर्नाइजेशन ऑगमेंटेशन नेक्स्ट कनेक्टिविटी स्टेप बाय याद करो ना फिर क्लस्टर बेस्ड इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड कम्युनिटी लेड डेवलपमेंट इज देयर समझदार बच्चे गुड सो इनलैंड वाटरवेज सागरमाला प्रोग्राम एटसेट्रा एंड ऑल इज एक्सप्लोइटेशन एंड ऑल नेक्स्ट वी हैव इज सेवेंथ डायमेंशन इज द गगनयान फॉर द आउटर स्काइज वी हैव इज So India becoming a launch pad of satellites of the world. And placing an Indian astronaut into space. By? New India by 2022. On the 31st of December 2021, you will be poor India. On 1st of January 2022, it will be new India. कैसे गया था? वो railways में GPS लगा के गया था. सही. Question मतलब कैसे गया था? ऐसे सुबह सुबह वॉक करते करते पहुंच गया अरे पढ़ो यार नेक्स्ट वी हैव इज सेल्फ सफिशिएंसी इन फूड सो हाई फार्म प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी एंड मोस्ट ऑर्गेनिक वे through modern agricultural practices and value addition integrated with agro and food PPP processing preservation and packaging processing preservation and packaging and next we have is healthy india so for that we have ayushman bharat plus more participation of women
participation of women with equal rights. So these are the 10 dimension explained by the budget. Iske khud ke hain 10 dimension. Humne nahi banaya tha. This can be asked in prelims. Which are the following are the components of the 10 dimensions? Interview ke liye to bahut zaruri hai. And the last we have is Team India. When we say Team India, it means with bureaucrats. Center plus state plus politician plus the bureaucrats. Working towards, so we have the employees working with the elected government we have. And then we have the minimum government, maximum governance. Proactive, responsible and friendly bureaucracy. Such a difficult task. Proactive, status quo. Likhna nahi status quo. Sorry. Cram ho gaya usko. Bureaucracy ke features puchte hain. Proactive, responsible and friendly bureaucracy. And then finally we have is, we need an India from limp limping India we have is to HMTET, that is poverty. L is for the littering, illiteracy, malnutrition and poverty. These are the present problems which we are facing as per the budget. And then we need to go towards H is for high growth. M is for modern technology driven, equitable and transparent society. Ho gaya ye this jo aakhri wale hain, why we are focusing, suno why we are focusing more towards this 10 dimension is because jo evaluator hota hai wo budget speech sunta hai. बस बेटा बस मुझे बोल लेने दो यार, अलाउ मी टू स्पीक. हो गया तो मैं कैन आई स्पीक. सुनो, सो दिस व्हाई दिस 10 विजन डॉक्यूमेंट और दिस 10 डायमेंशन विजन इज रेलेवेंट, बिकॉज इवेल्युएटर बजट स्पीच तो पढ़ता नहीं है, वो न्यूज़पेपर पढ़ता है प्लस स्पीच सुनता है. So, जो सुनता है वो ज्यादा याद रहता है उसको. अब सुना हुआ पॉइंट अगर आप लिखोगे मेंस में, सो यू विल बी एबल टू फेच मोर मार्क्स. एक तो ये हो गया. दिस टाइम आई थिंक और द लास्ट टाइम डायरेक्टली दे आज कैपिटल वाला कुछ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स टैक्स की बेनिफिट नहीं, डायरेक्ट क्वेश्चन 10 मार्कर इस बार वापस पूछ लिया. तो वेन दे के नाज गांधी के सिन बता दो, फैक्चुअल पूछा था 7 सिन. फैक्चुअलिटी किसी भी लेवल पे जा सकती है. सो ये 10 to 10 क्रैम करेंगे अभी करेंगे अभी मेरे आगे. आई डोंट ट्रस्ट यू गाइस. एंड देन आई विल आस्क, यहां से 1 से स्टार्ट करेंगे. दिस इज 1 देन 2 एंड ऑल. दिस इज द लास्ट टॉपिक एंड देन यू हैव 30 सेकंड्स टू क्रैम. हो गया फिनिश. लास्ट 10 सेकेंड्स, कोई बात पढ़ लो.
अच्छा एक्रोनिम बनाया गया इसका, बनेगा नहीं यार ना। ओ उसमें याद कैसे करेगा, अल्फाबेटिकल तो 26 है। हाँ ये एक ये प्ले कर लेंगे ऊपर नीचे, ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब सेम सेम ही विजन रखना है उसमें। वो फेयॉल के प्रिंसिपल हैं 14, ऊपर नीचे चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो डेट डिपेंड्स अपॉन इंडिविजुअल, तभी तो मैंने नहीं बनाते। उसमें GPS लगा देंगे, क्या दिक्कत है उसमें, वो मारेगा मुझे। हो गया फिनिश, बंद करो फिर नोट्स थोड़ा, हो गया फिनिश तो बोलो फर्स्ट। अरे बंद करो, नो चीटिंग। क्या फिजिकल एंड सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर वी हैव $10 trillion इकॉनमी के लिए, उसके कंपोनेंट भी बताओ भाई, ऐसे थोड़ी चलेगा। नेक्स्ट जनरेशन वो तो पढ़ा ही नहीं, नेक्स्ट जनरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इज देयर। नेक्स्ट फिजिकल में क्लीन हेल्दी एंड ऑल होलसम इंफ्रास्ट्रक्चर वॉज देयर, एंड एजुकेशन में क्वालिटी एंड साइंस ओरिएंटेड एजुकेशन। नेक्स्ट डिजिटल इंडिया के दो पार्ट, डिजिटल डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड डिजिटल इकोनॉमी इज देयर। नेक्स्ट थर्ड बोलो, पोल्यूशन फ्री, उसमें क्या ई व्हीकल्स फॉर द रिन्यूएबल एनर्जी, एनर्जी सिक्योरिटी, सॉरी हाँ डिक्रीज इंपोर्ट डिपेंडेंसी एंड ऑल इज देयर। नेक्स्ट रुको अभी पीछे से पूछेंगे, ये सब कुछ नहीं बोलते हैं पीछे वाले बच्चे, दे आर नॉट पार्टिसिपेटरी। आई तो हर्ड APJ अब्दुल कलाम ने कहा था इंडियाज टॉप नेशन इज सिटिंग द लास्ट वेंचर, सो प्लीज एनलाइटन मी द लास्ट वेंचर द फ्यूचर ऑफ नेशन इज। बोलो नेक्स्ट। अरे ये अगली ये स्टार्टिंग की चार लाइन नहीं बोलेंगे बस, उसके पीछे वाले बोलेंगे। रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन इज देयर, उसमें क्या है मेक इन इंडिया इन ऑल दी सेक्टर्स, इंडस्ट्रीज डिफेंस एटसेट्रा एंड ऑल में बनेगा। नेक्स्ट क्लीन एटमोस्फेयर इज देयर, क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन ऑफ कैपिटल। बोलो क्लीन रिवर्स वी हैव इज ब्लू इकॉनमी। ये आप घास काट दिया तुम लोग, ठीक है ओके टाटा बाय, हो गया आज इतना ही। टीम इंडिया वी हैव विद रिस्पेक्ट टू ब्यूरोक्रेसी एंड ऑल, ठीक है। तो रही गया बोलो द प्रेजेंट स्टेटस, इलिटरेसी इज देयर, पॉवर्टी टू, नेक्स्ट जनरेशन वी रिक्वायर इज दैट हाई ग्रोथ मॉडर्न टेक्नोलॉजी ड्रिवन इक्विटेबल, इक्विटेबल।